اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسلم عبادي واضرب لهم طريقا في البحر اليبس لا تخاف دركا ولا تخشى، فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيا. صدق الله مولانا العظيم. بني اسرائيل کا قصہ مسلمانوں کو صحابہ کرام کو مکی زندگی میں سنایا گیا. ظاہر بڑا عجیب لگتا ہے کہ مکہ میں نہ کوئی یہودی نہ کوئی عیسائی سوائے چند غلاموں کے. ایسے عرب میں یہودی کافی بڑی تعداد میں پہلے نمبر پر عرب تھے، دوسرے نمبر پر یہودی اور تیسرے پر عیسائی، لیکن خاص مکہ میں یہودی بھی نہیں تھے عیسائی بھی نہیں. گویا واقعہ خالصتاً مسلمانوں کو سنایا گیا. اس میں تو یہ اشارہ تھا کہ تمہارے اندر اس صبر اور استقامت کی ضرورت ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرمایا تھا، اور اسی جدوجہد اور محنت کے ساتھ اگر تم ڈٹے رہے تو جس طرح فرعون کا بیڑا غرق ہوا، آج کے فرعون کا بیڑا بھی غرق ہوا. لیکن اس سورت کا بھی جو دوسرا حصہ شروع ہو رہا ہے، اس میں بنی اسرائیل کی کمزوریاں بیان کی جا رہی ہیں. اس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ حالات کا مقابلہ دشمن کے مقابلے میں کرنا آسان ہے، لیکن اس کے بعد اللہ کے دین پر قائم رہنا اور اس موقع پر حالات کے سامنے ڈٹ جانا، اعمال پر قائم رہنا، صحیح سوچ پر قائم رہنا، یہ زیادہ مشکل ہے. اب آپ دیکھتے جائیے بنی اسرائیل کس طرح پھسلتے ہیں. حالانکہ اللہ کا کیا احسان اور کرم ہے کہ ان کو فرعون جیسے ظالم سے نجات دلائی، مگر اس کے بعد ان کا رویہ دیکھیے کس طرح وہ پھسلتے جائیں گے موقع موقع پر. وَلَقَدْ أَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ، اور یقیناً ہم نے وحی کی موسیٰ علیہ السلام کی جانب، ان اسری، کہ آپ راتوں رات لے جائیے. سورہ بنی اسرائیل کے شروع میں اسرا آ چکا، اسرا رات کو لے جائیں، آپ رات کو لے جائیں گے عبادی میرے بندوں کو، فاضرب لهم طریقا، آپ ان کے لیے بنائیے راستہ، فی البحر سمندر میں، یبسا اس حال میں کہ وہ خشک ہو. موسیٰ علیہ السلام دو مرتبہ اس سے پہلے اس راستے سے گزر چکے. ایک مرتبہ جب ان سے قتل ہوا تو وہ مدین کی طرف گئے، دوسری بار جب مدین سے واپس لوٹے. تو اکثر تفسیروں والے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ اسی خشک راستے پر جانا چاہتے تھے، لیکن اخطاء طریق، راستہ بھٹک گئے اور اچانک اس راستے پر چل پڑے جس پر سامنے بحر قلزم، قلزم نام کا سمندر آتا تھا. سمندر کیا ہے؟ آپ نائے تن سمندر میں سے ایک نکلی ہوئی نالی ہے، مگر سمندر کی نالی ہے، وہ بھی سمندر ہے. لیکن اس آیت کے ظاہر سے معلوم ہوتا ہے کہ نہیں، پروردگار کی طرف سے وہی یہی ہوئی کہ آپ کس راستے پر چلو جس کے سامنے سمندر آئے گا، تو سمندر میں ہی آپ اپنے قوم کے لیے راستہ بنائیں گے.
हमने मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही की कि आप रातों रात ले जाएं कि इबादी मेरे बंदों को, अल्लाह के बंदे बनी इसराइल, वद्रिब लहुम तरीका, तो आप बनाए उनके लिए रास्ता, फिल बहर, इस समुंदर में, यबसा, इस हाल में कि वो खुश हो, खुश हो, ला तखाफू दरकन वला तखशा, आप नहीं डरेंगे दरकन पकड़े जाने से, वला तखशा और आप नहीं डरेंगे, यहाँ छुपा हुआ है हरकन गर्क होने से, न गर्क होने का कोई डर होगा और फिरौनी आग को पकड़ने इसका भी कोई डर नहीं होगा, बेखौफ जाओ, वह अतबाह फिरौन, तो फिरौन ने पीछा किया उनका भी जुलूद ही अपना लश्कर लेकर, वगशिया मिन अल यम, तो ढांप लिया उनको फिरौनियों को, मिन अल यम समुंदर में से, मा उस चीज ने गशिया जिसने उनको ढांपा, ये अरबी का एक अंदाज है, हम अपने मामले में बोलते हैं मार पड़ी, बस क्या पूछो कैसी मार पड़ी, वैसे किसी चीज को मुहम रखा जाता है उसमें मुबालगा होता है, ढांपा उनको समंदर की लहरों ने जैसा कि ढांपना चाहिए था, कैसी समंदर की लहरों ने उनको पेट में ले लिया, इतना बड़ा बादशाह अपने आप को खुदा कहता है मगर समंदर का एक झटका ना बर्दाश्त कर सका, वअदल्ला फिरऔन कौमा, और फिरऔन ने अपने कौम को गुमराह कर दिया, वमा हदा, और उसने सीधा रास्ता नहीं दिखाया, या बनी इसराइल, ऐ इसराइल के बेटो, गुजर चुका कि इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का नाम है और बनी इसराइल उन्हीं के खानदान को कहते हैं, तो या बनी इसराइल, ऐ इसराइल के बेटो, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटो, अद अंजैनाकुम मिन अदुविकुम, यहाँ चूंकि बनी इसराइल को सिर्फ ये बताना है और मुसलमानों को कि अल्लाह ने निजात दी उनको, मगर उसके बाद देखो वो कैसे बिगड़े, तो गोया इशारा है कि आज के जालिमों से तुम्हें भी निजात मिलेगी और तुम भी कामयाब हो जाएंगे, मसला ये नहीं, मसला ये है कि इसके बाद तुम दीन के ऊपर कायम रहो, इसलिए फिरौन किस तरह डूबा, समुंदर ने किस तरह उसको पेट में लिया, इस चीज को यहाँ तफसील से बयान नहीं किया, वो दूसरे मौके पर आ रहा है, तो फिरौनियों का बेड़ा तो गर्क हो गया, सब के सब मर गए, और बस ये बात कहकर कुरान ने खत्म कर दिया उनका किस्सा, अदल्ला फिरऔन कौमा, फिरऔन ने अपनी कौम को गुमराह किया, वमा हदा, और रास्ता नहीं दिखाया, हालांकि वो बीच बीच में तकरीर करते हुए बार बार कहता था, वमा हदीकुम बिल्ला सबीला रशाद, लोगो तुम्हें मूसा अलैहिस्सलाम कहीं गुमराह ना कर दें, मैं तुम्हें सीधी राह बता रहा हूँ, यूं फिरौन गर्क हुआ तो या बनी इसराइल कद अंजैनाकुम, ऐ इसराइल के बेटो हमने तुमको नजात दी, मिन अदुविकुम तुम्हारे दुश्मन से, वबाअदनाकुम जानिब तूरिल अयमन, और हमने तुमसे पक्का वादा लिया था तूर की दाएं जानिब, किसी चीज की दाएं या बाएं जानिब नहीं होती बल्कि आदमी के दाएं हो तो कहते हैं दाएं जाएं, आदमी के बाएं हो तो कहते हैं बाएं जाएं, तो मूसा अलैहिस्सलाम जब तूर पर गए तौरात लेने के लिए तो वहाँ से तूर दाएं जानिब था और वहीं पर तौरात मिली और वहीं से बनी इसराइल से अहद लिया कि तुम दीन पर अमल करोगे, ऐ बनी इसराइल देखो हमने तुम्हें फिरौन से निजात दी और फिर तुमसे तूर के दाएं जानिब तौरात देकर के तुम्हें अहद तुमसे अहद और मजीद इनाम किया, जब मिस्र से बनी इसराइल निकले तो बहुत ज़्यादा राशन पानी लेकर नहीं निकल सके, बहुत ज़्यादा खेमे लेकर नहीं निकल सके, बल्कि कपड़े वगैरह लेकर भी नहीं निकल सके, तो जब इस खुले मैदान में पहुँचे, बिल्कुल खुला मैदान, लग तक सहरा, मीलों तक फैला हुआ, न दरख्त न कुछ और साय के लिए, तो ऐसे मौके पर अल्लाह ने इनके लिए साय का भी इंतज़ाम किया, इनके लिए खाने और पीने का भी इंतजाम किया, साय का क्या इंतजाम किया, वो दूसरे मुकाम पर वज़न, हमने उन पर बादलों का साया किया, यहाँ खाने का बताया, वज़न और हमने तुम पर मन्ना को उतारा, वसलवा और सलवा को उतारा, मन्ना क्या था, रात के वक्त में एक हलवा बरसता था और सुबह पत्तों के ऊपर जमा हुआ हलवा मिलता था, जन्नत का मेवा, जन्नत का खाना ऐसा लजीज थे जिसका इंसान दुनिया में तसव्वुर नहीं कर सकता, वह सलवा, सलवा क्या था, एक छोटा सा परिंदा था, बुटेर की तरह का,
जबरदस्ती आकर के घरों में घुस जाता था, लोगों के सरों पर बैठता था। वह कह रहा था मुझे पकड़ो और खाओ, और बाद में कहा नहीं, वो भी भुना हुआ थालियों में प्लेटों में रखा हुआ मिलता था कि खाइए। कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ मिन तय्यिबाति, उस पाक रोजी में से, मा रज़क़नाकुम, जो हमने तुमको रोजी दी। वला ततग़ौ, और सरकशी न करो, फीही, इस खाने में भी हदों को क्रॉस न करो। खाने में हदों को क्या क्रॉस करते थे? एक तो ये कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, वो शुक्र नहीं करते थे, और दूसरा ये भी उनको कहा गया था कि बस जब मिले तो खाओ, और बचा बचा करके जखीरा करके मत रखो, वो जखीरा करके रखने लगे। अगर ऐसा करोगे, ना शुक्री करोगे, ना फरमानी करोगे, तो उतरेगा तुम पर मेरा गुस्सा, यहिल्ला उतरेगा। वैसे उलमाए किराम हल्ला या उल्लू के माना मशहूर है उतरना, और यहिल्लू के माना उतरना नहीं बल्कि वाजिब हो जाएगा तुम पर मेरा गजब। लेकिन हमारे यहाँ उर्दू तफसीरों में इसका तर्जमा उतरना ही मशहूर हो गया। वयहिल्ला, तो उतरेगा तुम पर गजब ही मेरा गजब, वमन यहिल, और जिस पर उतरे अलैहि, जिस पर गजब ही मेरा गजब, फकद हवा, वो तो गिरा ऊपर से नीचे। हवा यहवी के माना ऊपर से नीचे गिरना, वो तो पट खा गया, समझो आसमान से जमीन पर गिरा, जिस पर मेरा अजाब ना था। वइन्नी लगफार, और बेशक मैं बहुत माफ करने वाला, लिमन ताबा, इस आदमी को जो तौबा करे, वह आमन और ईमान कबूल करे, वह आमिल सालिहन, और नेक अमल कर ले, सुम्मा हतदा, फिर वो हिदायत को इख्तियार करे। इस तरह का अंदाज कुरान पाक में बहुत जगह है, इसको यही समझ गए। कैसा अंदाज? पहले तौबा कर, फिर ईमान कबूल किया, फिर नेक अमल किए, सुम्मा हतदा, फिर उसने हिदायत इख्तियार की। तो गोया नेक अमल भी करता रहा, ईमान भी कबूल करता रहा, अभी हिदायत इख्तियार नहीं की उसने, नहीं। ये कहने का एक अंदाज है, और इसका मतलब है कि फिर ये सारे काम भी आदमी करता है और है भी हिदायत याफ्ता, ये अलग से बात नहीं है, बल्कि उसके साथ मिली हुई और उससे पहले है। इस तरह हम कहते हैं कि उसने ये किया ये किया, और कमाल ये है कि वो साहिब ईमान बंदा है। वमा हाजरा कान कौमी कया मूसा, और किस वमा, और कौन सी चीज़ है आजला का जिसने जल्दी में डाला आपको, या मूसा अलैहिस्सलाम, अन कौमी का अपने कौम से, या मूसा, या मूसा अलैहिस्सलाम, ये मूसा अलैहिस्सलाम ने कौन सी जल्दी की? मूसा अलैहिस्सलाम अपने कौम को लेकर के मिस्र से निकले, और यहाँ दूर सीना के इस मैदान में सहरा में पहुँच गए। यही अल्लाह की तरफ से उनको हुक्म आया है कि पहले 10 दिन रोजे रखो, और फिर 40 पूरे करो, और फिर दूर पहाड़ पर आ जाओ, तो तुम्हें तौरात दी जाएगी, जिंदगी गुजारने का एक मंशूर दिया जाएगा। और तारीखी रिवायतों में है कि इसका मुतालबा भी बनी इसराइल ने किया था। उन्होंने कहा कि मिस्र में हम गुलाम थे, अब हम निकल करके आ गए हैं, एक आज़ाद कौम हो गए हैं, तो अब हमें कोई दस्तूरुल अमल दीजिए, कोई ज़िंदगी गुजारने का निज़ाम दीजिए। अल्लाह ने फरमाया आ जाओ उसके लिए तूर पर। तूर पर मूसा अलैहिस्सलाम गए, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया तुझे किस चीज़ ने कौम से जल्दी में डाला? बड़ा अहम मौका है। कौम से जल्दी में डालने का मतलब ज़ाहिरी तौर पर तो ये लग रहा है कि सारी कौम को लेकर जाना था तूर पहाड़ पर, और सारी को नहीं ले गए, वो जल्दी जल्दी चले गए, जबकि ये बात यकीन के साथ हमको मालूम है कि सारी कौम ने तूर पर नहीं जाना था। तो फिर क्या मतलब है इसका? दो माना, एक ये माना किया गया कि नहीं, कौम सारी की सारी साथ थी, और अभी तूर पहाड़ के नीचे जहाँ लोगों ने रुकना था, लोगों ने वहीं रुकना था, वहाँ से आगे सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम ने जाना था, लेकिन पहले से मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह की मुलाकात की मोहब्बत और शौक में हजरत हारून अलैहिस्सलाम को कौम सुपुर्द करके जल्दी चले गए कि मैं जल्दी जाता हूँ। नहीं, अभी 40 दिन रोजे रखो, तो 40 दिन रोजे रखे गए। एक तो ये जल्दी हो सकती है, और बाद में कहा कि नहीं, कुछ सरदार मुंतखब किए थे कि इनको लेकर के तूर पहाड़ पर जाएंगे, फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको कहा कि तुम आ जाओ, मैं चलता हूँ फिलहाल जल्दी जल्दी, तो मूसा अलैहिस्सलाम तो जल्दी जल्दी पहुँच गए, मगर वो जल्दी जल्दी पीछे बछड़े की पूजा में मुबतला हो गए। वो ये कहते रहे आज जाएंगे, कल जाएंगे, आज जाएंगे, कल जाएंगे,
तब तक पीछे बछड़े की पूजा का पंगा हो गया, सब के सब उस पंगे में पड़ गए। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हम वो उलाही मूसा के सारे आला असरी मेरे निशाने कदम पर हैं, मेरे पांव के निशान देख कर आ रहे हैं। अब वो मेरे निशाने कदम पर है, इसके भी दो माना। अगर माना सारी कौम है तो मतलब कि वो अभी मेरे तरीके पर कायम है, इसी दीन पर है जिस दीन पर मैं उनको छोड़ कर आया हूँ, और या ये है कि वो सरदार हैं तो वो भी आ रहे हैं पीछे पीछे, और मैं कहाँ आ रहे हैं। वाजिब तो इलैका रब्बी लितरदा, और मैंने जल्दी की आपकी जानिब है मेरे रब, लितरदा ताकि तू राजी हो जाए। मैं शौक से जल्दी जल्दी पहुँचा ताकि आप मेरे जल्दी आने से मेरे शौक को देखें, मेरी मोहब्बत और जज्बे को देखें तो आप राजी हो जाए। वाला फिर नाकत बतरना कौम का, और मैं कहाँ आ रहे हो पीछे, वहाँ तो बड़ा मसला खड़ा हो गया। क्या मसला? आला फिन्ना मत फतन्ना, फरमाया बेशक हमने यकीन फितने में डाल दिया कौम का, तेरी कौम को, मिन बादी का तेरे बाद, वो अदल्ला हूँ सामरी क्यों, और उनको गुमराह कर दिया सामरी ने, सामरी ने उन सबको गुमराह कर दिया है। हमने फितने में डाला, फितने में तो अल्लाह नहीं डालता है, लेकिन अल्लाह ने जो ताकत दी है इंसान को अच्छे काम करने की भी और बुरे काम करने की भी, उस ताकत को कभी कभी कहा जाता है कि हमने किया, हालांकि अल्लाह नहीं कर रहा है, कर कौन रहे, वो कर रहे हैं। और सामरी ने उनको गुमराह किया। सामरी कौन था? मशहूर यही है कि ये बनी इसराइल में से नहीं था, फिरौनियों में से था, और बात कहते नहीं बनी इसराइल में से था, लेकिन दिल से ईमान नहीं लाया, मुनाफिक था। अलबत्ता चिल्ले कशी वगैरह बहुत करता था, ये वजीफे वजीफे करता था, और उन चिल्ला कशी से भी कुछ आदमी को दिखाई देता है जो आगे अभी समझ में आएगा। तो वही सामरी जो अंदर से काफिर था, उसने उनको गुमराह किया। कैसे गुमराह किया? फरज मूसा इला कौमी, तो मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम की तरफ वापस लौटे, गज़बान इस हाल में कि गुस्से में भरे हुए थे, आसिफन अफसोस कर रहे थे। पाला या कौम फरमाओ मेरी कौम अलग को, क्या तुमसे वादा नहीं किया था रब्बू को तुम्हारे रब ने, वादन हसना अच्छा वादा, कि अल्लाह ने नहीं कहा था कि तुम्हें तौरात दूंगा और मैं तुम्हारे लिए तौरात ही लेने के लिए तू गया था और 40 दिन के बाद वापस आना था। अफताला अलैकुम अलअहद, क्या लंबा हो गया अलैकुम तुम पर अलअहद अरसा, क्या मुद्दत लंबी हो गई मेरे आने में, कुछ ज्यादा देर हो गई। तुमने सोचा कि हम मूसा अलैहिस्सलाम तो आएंगे नहीं, चलो हम दूसरा मजहब इख्तियार कर लेते हैं। हम अरद तुम मैं यहिला अलैकुम गज़ब मिन रब्बिकुम, हम अरद तुम यह तुमने इरादा ही कर लिया था, यहिला अलैकुम कि उतरे तुम्हारे ऊपर गज़ब गुस्सा, मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, फअख़लफ़्तुम मौईदी तो इसीलिए तुमने मेरे वादे की खिलाफ वर्जी की। क्या मतलब है तुम्हारा? बछड़े की पूजा में मुबतला हो गए मेरे बाद। कौम चूंकि मिस्र में किब्तियों के साथ रहते थे और किब्ती मुशरिक थे, उनके शिर्क के जरासीम बनी इसराइल में पहले से मौजूद थे, और नौवें पारे सूरह आराफ में आप पढ़ेंगे, वहाँ ये भी तज़किरा है कि जैसा ही दरियाए कुलज़ुम को पार करके मूसा अलैहिस्सलाम गए, तो अचानक ये 6 लाख का काफिला एक कौम के पास से गुजरा जो अपने मूर्तियों के गिर्द बैठे हुए और वो तालियां बजा रहे थे और पूजा कर रहे थे। तो इन्होंने कहा, या मूसा इजादना इलाहा तुम आला मुहाकिमा, मूसा देखो क्या मजे से इबादत हो रही है, हमें भी कोई खुदा बना दे इसी तरह जिस तरह इनके खुदा है, अन देखे खुदा को कब तक ये पूछते रहेंगे, कोई सामने नजर आए तभी तो मजा आएगा। ये उनके अंदर शिर्क के जरासीम मिस्र से लगे थे, और कुरान बताना चाहता है कि आपने पड़ोस में देख लो कौन लोग रहते हैं, और फिर बार बार अपना मुहासबा करो कि कहीं उनकी सोच तुम्हारे अंदर तो नहीं आ गई है, कहीं उनके काम तुम्हारे अंदर तो नहीं आ गए हैं। और हम भी अगर गौर करें ना, तो कम से कम जम्मू में आने से हमको एक नई चीज़ समझ में आई कि ये जो हमारा 4वां और 40वां और 10वां है, ये माशाल्लाह हमारे सारे बिरादरान वतन करते हैं, सिख भाई भी करते हैं, हिंदू भी करते हैं। तो सवाब पहुंचाने का तो इस्लाम ने कहा इजाजत है, सवाब पहुंचा सकते हैं, लेकिन उसके लिए ये तरीका 10वां है, ये 4था है, ये 3रा है, ये 40वां है, ये 6वां है, ये बरसी है, तो ये बिल्कुल मैंने ही उनके अंदर भी मौजूद है। अब इधर हमने देखा कुरान और हदीस में है,
तो मिला नहीं, उधर देखा उनके यहां मौजूद है, तो इसका मतलब ये वहीं से आया। तो आदमी को मुहासबा का, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अकेले आदमी को खालिसतन गैर ईमान वालों के बीच में रहने से मना फरमाया, फरमाया हो सकता है कि उनके रस्म और रिवाज तुम्हारे अंदर घुस जाए और तुमको पता भी ना चले, और अगर कोई रहने पर मजबूर है तो इसका मतलब उसको अपना ईमान बड़ा पक्का रखना है कि कहीं ऐसा ना हो कि दरिया की मौजों में वो भी बह जाए साथ में। क्या जमाना लंबा हो गया या तुमने इरादा कर लिया कि तुम्हारे ऊपर मेरे रब का, तुम्हारे रब का गजब नाजिल हो, तो इसीलिए तुमने मेरे वादे की खिलाफ वर्जी की। आलुमा अखलफ ना मौईदा का, उन्होंने कहा हमने मुखालफत नहीं की, मौईदा का आपके वादे की मुखालफत नहीं की। ये क्या किया, बी मल की ना, कहते हैं की मगर बी मल की ना, अपने इख्तियार से नहीं की, हमने अपने मर्जी से नहीं की। कुछ हालात ऐसे बने हजरत, क्या बताएं, चक्कर ऐसा हो गया। हजरत हारून अलैहि सलाम ने भी उनको समझाया लेकिन वो नहीं माने, और अभी आगे आएगा बाद लोगों से बड़ी गलती होगी, कहने लगे कि हारून अलैहि सलाम ने समझाया ही, हारून अलैहि सलाम अल्लाह के नबी। और बड़ी अहम बात, बाइबल में इस मौके पर लिखा हुआ है कि हजरत हारून अलैहि सलाम ने ही उनको बछड़े की पूजा की करने के लिए कहा था। अल्लाह के नबी पर इल्जाम लगा रहे, कुरान पाक ने कहा अज़ल्लाहुम सामिरियो, ये काम सामिरी ने किया, और हजरत हारून अलैहि सलाम वो उस वक्त तक लोगों को समझा रहे थे यहाँ तक कि लोग उनको कत्ल करने के दर पे हो गए। जब उन्होंने पार्टी बना ली और उनको कत्ल की धमकियां देने लग गए तब छोड़ा, तब तक समझाते रहे, लेकिन हजरत हारून के समझाने से ही नहीं माने। और मूसा अलैहि सलाम जैसे वापस गए तो ये माजरत करने लगे कि सर ऐसा हो गया, सर ऐसा हो गया, ऐसा क्यों। अल्लाह ताला हर आदमी को अलग किस्म की वजाहत देता है। मूसा अलैहि सलाम को जलाल ऐसा दिया था कि उनको देख करके फिर उनको हिम्मत ही नहीं थी कि कह सके कि जनाब नहीं, यहाँ इलाहना वाला तो ये हमारा खुदा है, तुम्हारा खुदा है, उनके सामने नहीं बात कर सकते थे। कहने लगे मुखालफत तो की लेकिन भी मलकीना अपने इख्तियार से नहीं की। फिर क्या हुआ, वला किन्ना मिलना औजार मिन زینت القوم, लेकिन लाते गए थे औजार, हम मिलना हम पर लाते गए थे औजार कुछ बोझ, मिन زینت القوم, قوم की زینت में से, زینت का मतलब सज धज के सामान में से, और सज धज का सामान क्या होता है, जेवर, लोगों के जेवरों का बोझ हम पर लगा हुआ था। ये बोझ क्या लगा हुआ था उनके ऊपर, तीन बातें कही गई। एक बात ये कही गई कि जब ये निकले थे मिस्र से तो चूंकि निकलने की तैयारी का शोर था, ये डरते थे कि कहीं फिरौनियों को शक ना हो जाए कि हम भाग रहे हैं, इसलिए इन्होंने फिरौनियों से मांग करके जेवर लिया कि हमारी ईद का दिन आ रहा है तो हमें जेवर दे दो ताकि एक दिन पहन लेंगे, हम भी खुशी करेंगे, फिर दूसरे दिन तुम्हें वापस दे देंगे। अगर ये बात हो तो आपको एक इश्काल होगा, क्या इश्काल होगा कि फिरौन जैसा जालिम और उसकी जालिम कौम जो इनको जानवरों की तरह इनके साथ मामला करती थी, वो इनके मांगने पर इनको जेवर क्यों दे देते थे। तो इसका जवाब ये है कि जितना आज इंसान कमीना हुआ है इतना कमीना नहीं हुआ, ये कोई बात ही नहीं, इससे बढ़कर बात है। मदीना मुनव्वरा पर हमला हुआ, जो कौम हमला करने के लिए आई, दिन भर उनके साथ मदीना वाले लड़ाई करते थे, शाम को दस्तरखान लगाते थे, खाना सारा इकट्ठा खाते थे, मतलब एक अकदार थे कि भाई लड़ाई की वजह से यूं थोड़ा एक दूसरे को मारना शुरू कर देंगे, और लड़ाई मर्दों के साथ हो तो उसके बजाय औरतों की इज्जतों पर हमला करें, ये इस दौर की महज़ब दुनिया की यादगार है। ये तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी किसी के ख्याल में नहीं था। देखिए सहाबा हिजरत करके मदीना गए, उनकी बीवियाँ उनकी बच्चियाँ मक्का में थी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां खुद मक्का में, मगर किसी को ये ख्याल तक भी आया कि उनकी इज्जत पर कोई हमला करेगा, इतने कमीने लोग नहीं हुए थे। मदीना में यहूदियों के साथ जबरदस्त जंग है, मगर आप वो हदीस पढ़ते हैं ना, एक यहूदी के घर में खाना बन रहा था तो एक ईमान वाली खातून कहती है कि वो गोश्त बना रहे थे तो मुझे गोश्त खाने का दिल किया तो मैं उसके यहाँ आग मांगने के लिए गई, उनके यहाँ आग इसलिए मांगने गई थी, आग आज तो दुश्मन से कोई आग भी मांगने जा सकता है,
अगर ऐसे लड़ाई लगी हुई हो तो कोई औरत आग मारने जाए उसको डर नहीं होगा कि वो भाई मेरी इज्जत पर हमला करेंगे। लेकिन वहां ये कुछ सोच ही नहीं सकता था कि इतने कमीने भी लोग हो जाएंगे। आग मांगने के लिए क्यों गई थी कि जब मैं आग मांगने जाऊंगी तो वो जरूर कहेगी कि खाना खा लो, चुनाचे उसने नहीं कहा, उसके जहन में नहीं आया। तो इन्होंने रास्ते में आग बुझा दी और फिर वापस गई, उनको फिर नहीं जहन में आया, इन्होंने फिर बुझा दी, फिर वापस कहेंगे मेरी बहन ये तो फिर बुझ गई है, दोबारा दे दे आग। अब वो तीसरी मरतबा उसने कहा नहीं, पहले आप खाना खाओ उसके बाद आग। ये वही हो गया, वो पंजाबियों का मुहावरा है ना, किसी के यहाँ परौंठे बन रहे थे ये गया खाने के लिए, अब मांगे कैसे, तो क्या कह रहा था कि मैं परौंठे लेने नहीं आया, मैं नमक लेने आया, कह रहा था जरा दो परौंठियों पर थोड़ा सा लून तार के दे दूं, मांग रहा नमक असल में परौंठिया। लेकिन हमको ये देखना है कि बनी इसराइल ने फिरौनियों से जेवर मांगे और फिरौनियों ने इनकार नहीं किया। दूसरी बात, और लगता है वो ज्यादा मजबूत है, नहीं, जिस तरह मक्का के काफिर भी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इतनी दुश्मनी के बावजूद अमानतें आपके पास रखते थे, इसी तरह बनी इसराइल के साथ दुश्मनी थी मगर अमानतें उन्हीं के पास रखते थे। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अमानतें वापस की, लेकिन बनी इसराइल तो अचानक निकले वहां से और एक भगदड़ सी मची, तो उस भगदड़ में वो अमानतें वापस करने का मौका उनको नहीं मिला। और तीसरा ये भी कहा गया कि नहीं, जब फिरौनी डूबे और सब के सब का बेड़ा गर्क हुआ तो उनके कुछ माले गनीमत बच गए थे जो इनके पास थे, अगरचे ये बात थोड़ी अकल से बईद लगती है क्योंकि वो बाद में इनसे डूबे हैं तो उनकी गनीमत इनको कैसे पहुंचेगी। लेकिन लिखा है ये तीन बातें लिखी कि हमारे पास कौम के जेवरों का बोझ था, फिर क्या हुआ, कहा हुजूर आप तो दूर पर तशरीफ ले गए। सामरी ने तकरीर की बड़ी जबरदस्त, उसने कहा कि लोगों की अमानत का माल तुम्हारे पास है, खुदा का अजाब आ जाएगा, खुदा का कहर नाज़िल हो जाएगा। लोगों ने कहा फिर क्या करें, कहा सब के सब निकालो और यहां लाकर के एक खट्टे में डालो। और सब ने अपने अपने घरों से जेवर लाए, घर कहां थे बेचारों के, खेमे डेरे शेरे जो भी थे सब ला करके एक खड्डे में रखे। उधर से फिर सामरी भी आया और उसने भी कुछ डाला, कुरान ने बयान किया उसने क्या डाला, इसीलिए बात कहते हैं कि उसने कुछ पहले से रखा हुआ था जिसको डाला जिसकी वजह से बछड़ा बना, और बाज कहते हैं कि नहीं जो उसके पास था उसने वो डाला। अब उसके पास क्या था आगे आ रहा है, हो सकता है कि वो मिट्टी थी जो उसने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के पांव के नीचे से, सवारी के पांव के नीचे से ली थी, और ये भी मुमकिन है कि जो जेवर था वो डाला। चलो तर्जमा करते हैं, फकदफनाहा, तो हमने वो सारा जेवर फेंक दिया एक खड्डे में, खड्डा नहीं है फेंक दिया एक खड्डे में। फकदालिका, तो इसी तरह अल-सामरीयु, सामरी ने भी डाला, डाल दिया उसने भी, अल्कायु के मन क्या है डाल, डाल देना, डाल दिया उसने भी। अब उसने सोना जेवर डाला जो उसके पास था, या उसने वो मिट्टी डाली, या उसने कोई करतब था चुप करके रखा हुआ वो उसने डाला, कुरान में इसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं, इसको नहीं बयान। बल्कि यहाँ एक रुख के बाद आराम से जितने उर्दू के तर्जमे आपको मिलेंगे सब में लिखा हुआ है कि अल-सामरीयु, सामरी ने डाला, क्या किया, लेकिन शेख ने इनका तर्जमा है सामरी ने ढाला, ढालने का मतलब समझते हैं ना, पिघला करके उसका कुछ बनाया। फकदा लिखा अल-सामरीयु, तो इसी तरीके से सामरी ने उस सोने को पिघलाया, लेकिन ये पिघलाना किसका तर्जमा, हल्का माना तो डालना, पिघलाना कैसे है जी, बुखारी शरीफ में किताबुत तफसीर में इसी मौके पर लिखा है कि अल्का के माना ढालना भी आता है, लेकिन ये ढालने का तर्जमा उर्दू मुतरजमीन में से सिर्फ शेखुल हिंद का और किसी का नहीं। शेखुल हिंद हजरत मौलाना महमूद हसन साहब, فأخرج لهم عجلا, तो उसने उनके लिए एक बछड़ा बनाया, जसदन, जिसका एक जिस्म था, लहू खुवार, उसके अंदर खुवार था, यानी गाय की बछड़े की आवाज थी, उस आवाज के लिए उर्दू में कोई खास लफ्ज नहीं, हम रामना कहते हैं, वो राम रही थी, बैं बैं कर रही थी। फकालु, तो जब उसने भेबे किया तो सब ने देखिए ये इनकी तौहीद है, मिस्र से अल्लाह की तौहीद की खातिर भागे, वरना और कोई झगड़ा था कितनियों से इनका, लेकिन अब तौहीद किस तरह चूरा चूरा हो गई,
बछड़े को बेमे करता देखा, कहने लगे हाला इला हुकुम, ये तुम्हारा खुदा है, वह इला मूसा, और मूसा का भी खुदा है, वह नसिया मूसा, तो मूसा अलैहिस्सलाम भूल गए, पता नहीं कहाँ तलाश कर रहे हैं पहाड़ों में जाके खुदा, खुदा तो ये बेमे कर रहा बेचारा। लेकिन हंसने की बात नहीं है, हमें सुनाया जा रहा है मुसीबतों से निकल जाना आसान है, उसके बाद दिन पर कायम रहना आसान नहीं। फिर कौन किस किस बछड़े की पूजा करता है, ये तो बछड़ा नाम है, हम क्या क्या कर रहे हैं, कौन दुकान का पुजारी और कौन सर्विस का पुजारी है और कौन दौलत का पुजारी है, वो हर आदमी अपने गिरेबान में जाके उम्मत का क्या हाल है। ये इशारा है इसमें कि फिरौनियों से जान छूट सकती है मगर शैतान से जान नहीं। अफला यरौना, कुरान पाक कहता है तो क्या उन्होंने सोचा नहीं, अल्लाह यरजू इलैहिम, कि नहीं वो वापस करता है उनकी तरफ कौलन बात को, जब वो बछड़े से बात करते हैं बछड़े साहब मुझे बच्चा दे, दूसरा कहता है बछड़े साहब मेरी शादी हो जाए, तीसरा कहता है बछड़े साहब मेरा कारोबार चले, बछड़ा ना कहता है हाँ, ना कहता है नो, हर एक के जवाब में बैं बैं। अफला यरौना, क्या इतनी बात भी नहीं सोचते हैं, वला यमलिकु लहुम ज़र्रन वला नफ़अ, और वो क्या इतना भी नहीं सोचते हैं कि बछड़ा इख्तियार नहीं रखता उनके लिए ज़र्रन तकलीफ का, वला नफ़अ और न किसी नफ़े का, अल्लाह यरजू अन के बावजूद यरजू पर पेश, वजह असल लफ्ज़ क्या है, अन्नहु ला यरजू अन्नहु ला यमलिकु, उलमाए किराम वलक़द क़ाला लहुम हारून, और इस तमाम के बीच में हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने क्या किया, उनको मना नहीं किया था क्या, कुरान पाक ने ताकीद से कहा बिल्कुल मना किया था, किसने कहा हजरत हारून ने मना किया, वलकद और यकीनन कसम बखुदा, قال لهم هارون, हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा था मिन قبل, इससे पहले या कौमी, ओ मेरी कौम, انما فتنتم به, बेशक तुम फितने में मुब्तला कर दिए गए हो भी इस बछड़े की वजह से, وَإِنَّ رَبَّكُمْ, और बेशक तुम्हारा रब ये बछड़ा नहीं अर्रहमान, बहुत ज्यादा रहम करने वाला है, فَاتَّبِعُونِي, तो तुम मेरे पीछे चलो, وَأَطِيعُوا أَمْرِي, और मेरी बात मानो, मेरे हुक्म की इताअत करो, इत्तिबा होती है अमल में और इताअत होती है कौल में, मैं जो बात कह रहा हूँ हुक्म दे रहा हूँ उसको मानो, और जो मैं काम कर रहा हूँ मेरे पीछे चलो, मैं तो बछड़ा नहीं पूजा कर रहा हूँ, और ये सामरी ने पूजा शुरू की तुम इसके पीछे चल पड़े, कौम का जवाब, قالوا لن نبرح, उन्होंने कहा हरगिज हम नहीं टलेंगे, عليه इससे, عاكفين, इस हाल के हम घेरा जमाए रहेंगे, حتى يرجع الينا موسى, यहां तक कि लौट कर आए हमारे पास मूसा अलैहिस्सलाम, आपके कहने पर नहीं हम हटेंगे, ये उन्होंने धमकी दी। उसके बाद कुछ लोग सामरी के साथ मिल गए, कुछ हजरत हारून अलैहिस्सलाम के साथ, हजरत हारून अलैहिस्सलाम ने देखा कि इससे आगे मैं बढ़ूंगा तो जंग लगेगी, और फिर कुछ पार्टी उधर और कुछ इधर, तो फिर तवायफ मुलुकी हो जाएगी, आपस में खानदानी खाना जंगी शुरू हो जाएगी, इसलिए इससे ज्यादा नहीं किया, लेकिन उनको समझाने की हद तक जितना कर सकते थे उतना किया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए, सबसे पहले अपने भाई हारून से मुतवज्जे हुए, अल या हारून, उन्होंने कहा ओ हारून, हजरत हारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बड़े हैं लेकिन मौका ऐसा है, इसलिए जलाल के साथ फरमाया, ओ हारून अलैहिस्सलाम, मा मनअका, किस चीज ने आपको रोका, इज रअयतहुम, जब आपने उनको देखा, ज़न्नू, कि वो भटक गए हैं, अल्ला तत्तबियानी, क्यों नहीं आपने मेरी पैरवी की, लोमा, आपने मेरी बात क्यों नहीं मानी, मैंने इनको कहा था इनको समझाते रहना, आपने क्यों नहीं समझाया, या ये मतलब है कि आप इनको छोड़कर मेरे पास क्यों नहीं आए, मेरे पास आते आकर बताते मुझे, अफा असैता अमरी, तो क्या आपने मेरे हुक्म की नाफरमानी की है। हजरत हारून अलैहिस्सलाम को ये कहा, और ये कहने के साथ साथ एक हाथ में दाढ़ी और एक में उनके सर के बाल पकड़े, और इससे पता चला इतनी दाढ़ी थी जो हाथ में आई, तो इधर से दाढ़ी और इधर के सर के बाल उनके झटका दिया उनको, क्या किया आपने भाई साहब, ये قال يا ابن امم, हजरत हारून ने कहा ओ मेरी माँ के बेटे, माँ के बेटे भी हैं बाप के भी हैं, अलबत्ता माँ के बेटे क्यों कहा, कि माँ मरकज़े शफ़क़त है, तो जब माँ का नाम लूंगा तो भाई को थोड़ा है शफ़क़त आएगा, नरमदिली आएगी। قال يا ابن امم, कहा मेरी माँ के बेटे, لا تأخذ من لحيتي, आप न पकड़े मेरी दाढ़ी को, ولا براسي, और मेरे सर को, إني خشيت أن تقول,
मैं डर गया था कि आप कहेंगे, क्या कहेंगे, फर्रक्त बैन बनी इसराइल, कि तूने फूट डाल दी बैन बनी इसराइल, बनी इसराइल के दरमियान, वलम तरकुम कौली, और तूने मेरी बात का लिहाज नहीं किया, मेरी बात की तूने हिफाजत नहीं की। गोया ये बात कही होगी मूसा अलैहिस्सलाम ने कि भाई कुछ भी हो जाए मगर कौम में फूट नहीं पड़ने देना। फरमाया अब इसके बाद एक ही बात रह गई थी कि मैं इनके साथ जंग करता, अगर जंग करता तो कौम में फूट पड़ जाती, और आप कहते हैं कि तूने फूट डाल दी कौम के दरमियान। قَالَ فَمَا خَطْبُكَ يَا سَامِرِيَّ, जब भाई ने ये बात दबात बताई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने दाढ़ी भी छोड़ी, सर भी छोड़ा, और एहसास हुआ कि अच्छा भाई साहब ने तो पूरा अपना काम किया, ये बदबख्त क्यों नहीं माने थे मेरे। तो फिर सारा गुस्सा बजाय इधर के उधर मुतवज्जे हुआ सामरी की तरफ। قَالَ فَمَا خَطْبُكَ يَا سَامِرِيَّ, फरमाया सामरी तेरा क्या मामला है सर। देखो ये जलाल भी क्या चीज होती है, हजरत हारून समझाते हैं तो लोग लड़ने के लिए तैयार, और मूसा अलैहिस्सलाम आए कोई बोलता ही नहीं, सबकी हवा खत्म उड़ गई। आला फमा खत्मों का तेरा क्या मामला है या सामरी, ऐ सामरी ये कैसे बच रहा है, क्या चक्कर है तेरा। अब यहाँ तवज्जो से बात सुने, एक तबका कहता है जिसमें फखरुद्दीन राजी भी है, वो कहते हैं पूछा कि बछड़ा बहबे कैसे करता था, कहा उसने ऐसे सुराख रखे थे कि इधर से हवा घुसती उधर से निकलती, उसके निकलने से ही आवाज आती थी। लेकिन दूसरा अक्सर तबका कहता है, जमहूर मुफस्सिरीन कहते हैं कि इस आयत पर गौर करो, इससे मालूम हो रहा है कि नहीं उसने कुछ ऐसा करतब किया जो वाकईतन ये गोश्त पोस्त का बछड़ा बन गया। और अल्लामा महली ने भी कहा लहमन व दमन, ये गोश्त वाला और खून वाला बछड़ा था। क्या बात की उसने, आला बसूत, उसने कहा मुझे सुझाई दिया मुझे दिखाई दिया, बिमा लम यबसुरू बिही, जो नहीं दिखाई दिया इनको, फकबज़्तु, तो मैंने ली कब्ज़तन एक मुट्ठी, मिन अज़र रसूल, कासिद के निशाने कदम से, जो कासिद आया था पैगंबर आया था रसूल आया था उसके पांव के निशान की मिट्टी में से मैंने एक मुट्ठी ली, फनबज़्तुहा, तो मैंने उसको फेंका। तो जमहूर यही तर्जमा करते हैं कि नहीं सामरी बेशक मुनाफिक था मगर कुछ चिल्ले पिल्ले करता रहता था, चिल्ले शिल्ले, जिसकी वजह से उसको कुछ नई चीज़ें दिखाई देती थी। चुनांचे वो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को इस काफिले के साथ चलता हुआ देख रहा था और दूसरे लोग नहीं देख रहे थे, इससे ये भी मालूम हुआ कि इस तरह की चिल्ला कशियों से आदमी ना मुसलमान होता है ना बुजुर्ग होता है, मगर कुछ कर सकता है, आखिर पंडित यही काम कर रहे हैं, ज्ञानी यही काम कर रहे हैं, पूरी ईसाइयत इसी के ऊपर खड़ी है, और बुद्ध मजहब वाले जो चिल्ले करते हैं उसका तो हम सोच भी नहीं सकते, वो तो बर्फ के मोर्चे बनाते हैं उसमें बैठकर चिल्ले करते हैं, तो इन चिल्लों से ये चीजें क्यों सुझाई देती हैं, शयातीन उनकी मदद करते हैं और लोग समझते हैं कि ये बुजुर्ग हो गए, ये बुजुर्ग नहीं हुए बुजरग हुए हैं, बकरियां खाने वाले बुजरग उसकी रग खाने वाले बन गए हैं, उससे कोई नेक नहीं होता है ना मुसलमान होता है। देखो सामरी है काफिर है मगर इसको हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम दिखाई दिए, वो सवार थे और जहां जहां उनकी सवारी का पांव लगता था वहां जमीन पर अचानक घास उगता था। उसने कहा इसका मतलब इस मिट्टी में कोई खास बात है, उसने वो मिट्टी उठा ली, उसने कहा मैं इससे पक्का करूंगा, ये सोने का बछड़ा बनाया, फकबज़्तुहा, फकबज़्तुहा मिन असर रसूल फनबज़्तुहा, तो मैंने वो मिट्टी की मुट्ठी फेंकी, इसमें फेंकी इसी बछड़े में, और जैसे फेंकी ये मैं करने लग गया, वकदालिक सव्वलत ली नफ्सी, और इसी तरीके से बात सुझाई मुझको मेरे दिल ने। देखिए इससे मालूम हुआ कि इस तरह की मिट्टी डालने से कुछ ना कुछ जाहिरी तौर पर आदमी को शोभदा नजर आ सकता है, और क़यामत के करीब जो दज्जाल आएगा इसके लिए आपने पढ़ा कि जिसकी खेतियाँ चाहेगा सैराब करना लहलहाना वो लहलाने लग जाएंगी, और जहाँ चाहेगा वहाँ उन लोगों के जानवर दूध से भर जाएंगे, और जहाँ चाहेगा वहाँ उनके थन ही सूख जाएंगे, और वो अजीब अजीब शोभदे दिखाएगा। मालूम हुआ कि शोभदे दिखाना ये बुजुर्गी नहीं है, ये इसके लिए ईमान की भी जरूरत नहीं है, और उम्मत इस रास्ते से भी गुमराह होती है। हर दौर के अंदर कुछ लोग मेहंदी बनने का दावा करते हैं और ईसा अलैहिस्सलाम बनने का दावा करते हैं। सिर्फ गुज़श्ता साल नहीं, इस साल नहीं, इससे दो चार साल पहले
एक साल में ईरान में कितने लोग ईसा और कितने मेहंदी बने? 125 तो वो है जिनको हुकूमत ने गिरफ्तार किया। हर दौर में इस तरह के लोग बनते रहेंगे, लेकिन जलालुद्दीन अकबर के जमाने में मोहम्मद जौनपुरी नाम का एक आदमी गुजरा है, उसने भी मेहंदी होने का दावा किया। उसके लिए मौलाना अबुल हसन अली रहमान की तहकीक है कि वो सिर्फ माल और दौलत की लालच में नहीं बना था, बल्कि कुछ चिल्ले शिल्ले करता रहता था, उससे उसको कुछ अनोखी बातें दिखाई देने लगी। उसने सोचा मैं भी मेहंदी बन सकता हूँ, कौन सा मुश्किल है। और जब दूसरे लोगों ने भी देखा ये शोभते दिखा रहा है, तो बड़ी जमीयत उसके साथ हो गई। और जलालुद्दीन अकबर के दौर में कत्ल किए गए उसके लोग, बड़ी भारी जंग हुई, मगर उसके बावजूद आज भी इक्का दुक्का लोग उस सोच के अभी भी मिल जाते हैं दुनिया में कहीं कहीं। वकदालिका सवलत ली नफ्सी, और इसी तरह मेरे नफ्स ने मुझको ये सुझाया, मेरे दिल में बस ये बात आई कि मैं ये पंगा करूं। फाला फज़हब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया तू चल। मालूम हुआ कि ऐसे बदबخت किस्म के लोगों को माशरे में रहने की इजाजत देनी नहीं चाहिए, उनको निकालो माशरे से। और इससे ये भी बात मालूम हुई कि जो शिर्क के मराकिज हैं और शिर्क के असबाब हैं, उनको पूरे तौर पर खत्म करना चाहिए, और ऐसी चीजों की दावत देने वालों को भी कौम से निकालो। अगर ये बाकी रहेंगे तो लोगों को शिर्क की दावत देते रहेंगे। फज़हब चला, फइन्न लका फिल हयात, तो बेशक तेरे लिए है जिंदगी में, अंतकूला के तू कहेगा मैं लामिसास, मुझे छुओ मत, मुझे मत छुओ। ये अल्लाह की तरफ से उसको सजा मिली थी कि उसको इंसानी दुनिया में रहने की इजाजत नहीं। फिर क्या होता था, जब भी उसको कोई देखता था उसके जिस्म को आग लग जाती, और अगर उसको कोई टच कर लेता था तो टच करने वाले को भी आग लगती थी, इसको भी आग लग जाती थी। जी जी, तो ये भागता था जंगलों में तो लोगों को कहता था लामिसास लामिसास, छुओ मत मुझे, छुओ मत मुझे, मैं मर जाऊंगा। इसी तरह जंगलों में भागता और भटकता यूं ही मर गया। और ऐसे लोगों की यही सजा है कि इनको माशरे से दूर रखा जाए। वह इन का मौदा, और यही पूरी सजा नहीं, बेशक तेरे लिए वादा पूरा होने की एक जगह है, एक वक्त है, वो क्यामत के बाद जहन्नम में तू जाएगा। लन तुखलफहु, उसकी मुखालफत तेरे साथ नहीं की जाएगी, वो वादा पूरा हो। तो वो जो इसने शिर्क के लिए बनाया था असल मरकज, वो बछड़ा। वंजुर इला इलाही कल्लजी ज़ल्ता अलैहि आकिफा, और गौर कर तू इला इलाही का अपने उस बछड़े की तरफ, अल्लजी ज़ल्ता अलैहि, जिसके ऊपर मुसलसल आकिफन तू घेरा जमा कर बैठा हुआ था, एतकाफ कर रहा था। देख उसका क्या होता है, उसका क्या हुआ। लनुहर्रिकन्नहु, हम उसको जलाएंगे। आप कहें सोने का बछड़ा जलता नहीं पिघलता है, तो कहिए ना मूसा अलैहिस्सलाम जला रहे हैं ना, तो जब मूसा अलैहिस्सलाम जलाए तो मौजज़ा था, वो जल करके राख बने बना। सुम्मा लनन्सिफन्नहु, फिर बहा देंगे हम इसकी राख को, फिर यम्मी, समुंदर में नस्फन, जबरदस्त तरीके से। इन हालात को सामने रख करके एक तबका उलमा का हर दौर में कहता रहा है, जरूरी नहीं है कि मैं और आप उनकी बात से बात करें, मगर कुछ दम लगता है उनकी बात में। क्या मूसा अलैहिस्सलाम जब मिस्र से निकले थे तो बाइबल से साबित होता है कि कुछ लोग उनसे पछड़ गए थे, वो किधर गए कुछ मालूम नहीं है। बाइबल में उनको कहा जाता है मूसा अलैहिस्सलाम की गुमशुदा भेड़े, पता नहीं कहाँ गई वो भेड़े। तो एक तबका कहता है कि हिंदुस्तान में जो गाय की पूजा का और बछड़े की पूजा का और फिर मुर्दे के जलाने का और मुर्दे की राख को पानी में बहाने का रिवाज आया है ब्राह्मणों से, ये तबका भी शायद वही यहूदी वहाँ से आया, लेकिन सारे नहीं। वो कहते सिर्फ ब्राह्मण जो, और वो कहते हैं ब्राह्मण असल में अपने आप को इब्राहिमी से ब्राह्मण हो गया, तो वहाँ से आए थे इब्राहिमी कहते थे, फिर ब्राह्मण कहने लगे। तो इनकी कुछ वही शिर्क वाली सोच थी, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम के साथ ये गए नहीं, उधर से इधर आए, तो वही शिर्क लेकर के ये आ गए। तारीखी तौर पर मूसा अलैहिस्सलाम आज से तकरीबन 3500 और 4000 साल के बीच में ये वाक्या पेश आया है मिस्र से निकलने का, और ब्राह्मणों के इस मुल्क में आने का वाक्या भी इसी दौर का है, 3500 और 4000 साल के बीच में तकरीबन। अल्लाह खैर, सामरी भगाया, बछड़े को जलाया और राख को समुंदर में बहाया, क्या बताने के लिए है?
इन्नमा इलाहुकुम इलाहु इन्नमा इलाहुकुम अल्लाह। ऐ सारी दुनिया के इंसान, इन्नमा बेशक इलाहुकुम तुम्हारा खुदा अल्लाह वो अल्लाह है। अल्लज़ी ला इलाहा अल्लज़ी हुवा अल्लाह ला इलाहा, नहीं है कोई इबादत के लायक इल्ला हु, सिवाय उससे वो अकेला है। कोई बचता बचता खुदा नहीं होता, कहीं खुदा नहीं होती, अल्लाह अल्लाह है। उसके मुकाबले में तो नहीं बचने भी खुदा हो सकते। वसीअ कुल्ल शैइन इल्मा, हर चीज को उसने इल्म के एतबार से घेरा हुआ है। अल्लाह के लिए दो सिफतें हैं, एक कादिर होना और दूसरे आलिम होना। हर चीज उसके इल्म में हो, गाय बछड़ों के इल्म में ये चीजें आएंगी। और यहाँ तक किस्सा बयान करकर कुरान पाक ने एक दूसरी तरफ रुख मोड़ा, फरमाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किस्सा इस तरह बयान किया जिस तरह आंखों से देख रहे हैं। हालांकि देख रहे हैं नहीं, किस्सा तो आपके आने से 2000 साल पहले का है, फिर आप कैसे बयान कर रहे हैं। इससे पता चला कि आप अल्लाह के नबी हैं और ये अल्लाह का कुरान है और अल्लाह बयान कर रहा है जो देख रहा था। कदालिका नकुस्सु अलैका, इसी तरह हम बयान करते हैं आपके सामने मिन अंबाई, उन लोगों की खबरों में से मा कद सबक, जो पहले गुजर गए। यानी मा माना में मन के भी हो सकता है, या ये कहिए कि वो खबरें जो पहले गुजर गई वो हम बयान करते हैं आपके सामने। वक़द आतैनाका मिन लदुन्ना ज़िक्रा, और यकीनन हमने आपको दिया अपनी तरफ से ज़िक्रा, नसीहत को। मन आरदान हो, ये नसीहत ये कुरान मिल गया है, ये नसीहत की किताब है। अब आगे सुनो, मन आरदान हो जो इससे मुंह मोड़ेगा, फइन्नहु यहमिलु यौमल क़ियामति विज़्रा, बेशक वो उठाएगा क़यामत के दिन विज़्रन, बहुत भारी बोझ को। वो इस कुरान के जुटलाने का बोझ खुद उठाएगा। खालिदीन फीहा, फीही हमेशा उस बोझ में रहेगा। वसा अलहुम, और कितना बुरा होगा उसके लिए, यौमल क़ियामत क़यामत के दिन, हिमलन ये बोझ, क्या बोझ उठाएंगे, गुनाहों का बोझ, बदबूदार बोझ, मनहूस बोझ उठाएंगे। यौम युनफख, कब उठाएंगे, जब फूंक मारी जाएगी, फिर सूर, सूर में दो बार फूंक मारेंगे, पहले मारेंगे तो सब मर जाएंगे और दूसरी बार मारेंगे तो सब जिंदा हो जाएंगे। यहाँ नफा उधर कहेंगे कि सानिया सानिया, इसलिए कि अब तो बोझ उठा कर चल रहे हैं ना सारे, हर एक अपने गुनाहों का बोझ अपने कंधों पर। अल्लाह हफ़ज़ना, यौम युनफख, जिस दिन फूंक मारी जाएगी, फिर सूर ही सूर में, वनहशुरुल मुजरिमीन, और जमा किया जाएगा मुजरिमों को, यौम युनफख उस दिन ज़ुर्क़ा, इस हाल में कि उनकी आंखें नीली होंगी। पीछे सूरह यूनुस में गुजर चुका है कि मुंह काले, और काले भी कैसे, जैसे काली रात तो मुंह काला और आंखें नीली, कितनी भयानक शक्ल बनती है ये। अल्लाह बचाए, अल्लाह अकबर, काले चेहरे और नीली आंखें होंगी। ये तखाफतून बैनहुम, जहन्नम की तरफ भागे जा रहे होंगे और आपस में चुपके चुपके बातें करेंगे। ये तखाफतून, चुपके चुपके बातें करेंगे, बैनहुम आपस में क्या बात करेंगे, अरे आखिरत बर्बाद कर दी, ये किस दुनिया के लिए बर्बाद की, ये तो बताओ कितने दिन रहे थे दुनिया में जिसकी वजह से आखिरत को भूल गए थे। तो जवाब देंगे, इल्ला मिस्तुम इल्ला अशरा, नहीं ठहरे हो तुम दुनिया में इल्ला अशरा, मगर 10 रातें 10 दिन ठहरे हो तुम दुनिया में। कितने दिन ठहरे दुनिया में, 10 रातें, इसके लिए आखिरत बर्बाद कर दी। यानी आखिरत के आजाब को देख करके आदमी को ऐसी घबराहट होगी कि पूरी जिंदगी और फिर कब्र वाली जिंदगी, बरसख का जमाना, इस सारे को आदमी क्या समझेगा, 10 दिन समझेगा। अल्लाह ताला फरमा देगा नहीं नहीं, उसके बाद एक बड़ा लाल छक्कर बोलेगा, बड़ा अक्लमंद, और कहेगा चुप, पता है ही नहीं तुम्हें कुछ, मैं बताता हूँ, मैं मास्टर हूँ मैथमेटिक्स का, मुझे मालूम है, नहु आलम, हम खूब जानते हैं, बिना उस मंजर को, मा यकूलू, जो वो कहेंगे उन बातों को, इज यकूल, जब कहेगा, अमसलहुम, उनमें से सबसे बड़ा मिसाली, बहुत ज्यादा माहिर मैथमेटिक्स का, वो क्या कहेगा, तरीकतन, रास्ते के एतबार से वो कहेगा, इल्ला बिस्तुम इल्ला यौमा, नहीं ठहरे थे तुम मगर कितने, एक पता तो कुछ है ही नहीं। और दूसरे मकाम है, फिर उससे बड़ा मुझक्कड़ बोलेगा, वो कहेगा, इल्ला अशरियतन अव दुहाहा, एक दिन पूरा कहा, या तो सुबह थोड़ी देर रहे थे या शाम को थोड़ी देर रहे थे। हाय, इसके लिए हमने आखिरत को बर्बाद किया।
वयस्अलूनका अनिल जिबाल, और जब कान सूर में फूंक मारी जाएगी तो मक्का के काफिर मजाक उड़ाते हैं, कहते अच्छा फूंक मारेंगे सब मर जाएंगे, सब मर तो कहा पहाड़ों का क्या बनेगा, ये बड़े बड़े पहाड़, ये जबले नूर, ये जबले अबू उवैस, बड़े बड़े पहाड़ों का क्या बनेगा। वयस्अलूनका, वो आपसे पूछते हैं अनिल जिबाल, पहाड़ों के बारे में, वकुल यंसिफुहा, तो आप कह दीजिए रेसा रेसा करेगा पहाड़ों को रब्बी मेरा रब, नस्फन जबरदस्त तरीके से रेजा रेजा तोड़ तोड़ करके रेत बन जाएंगे ये पहाड़, फयदरुहा, तो छोड़ेगा उन पहाड़ों को, हा का मरजा, या तो वो जो पहले पहाड़ थे अब रहे नहीं, नहीं। या पहाड़ों की जगह को बना देगा अल्लाह, ज्यादा बेहतर है। फाअन एक मैदान, आज फाअन कहते हैं हाल को, असल में सीधी हमवार जगह हो तो उसको क्या बोलते हैं, एक मैदान बना देगा सारी जमीन को सब सफा, ऐसा मैदान जो चटियल और हमवार, सब सफा के दो माना, एक तो हमवार उसमें ऊंच नीच नहीं है, और दूसरा कोई दरख्त नहीं, कोई पहाड़ नहीं, कोई दीवार नहीं, किसी चीज का कोई साया नहीं, सब बराबर जैसे फर्श पड़ा हुआ है। ला तरा फीहा इवाजा, तो नहीं देखेगा उस जमीन में इवाजन, कोई टेढ़ यानी कोई मोड़ वाला अमता, और तू नहीं देखेगा कोई ऊंचाई, लेकिन बुखारी ने तर्जमा किया इवज का माना पस्ती, वादियन तर्जमा है अमता, तो ना जमीन के अंदर कोई नीच नजर आएगी और ना कोई ऊंच नजर आएगी, सारी जमीन बराबर, कोई ऊंच नीच नहीं। यौमैदिन उस दिन यत्तबिउन दाई, वो सारे के सारे पीछे दौड़ेंगे दाई बुलाने वाले के, फरिश्ता आवाज लगाएगा अय्युहल इज़ामुल बालिया, ओ पोसीदा हड्डियों, ओ सड़े हुई खालो, ओ बिखरे हुए बालो, तमाम के तमाम अपने रब की अदालत में हाजिर हो जाओ, अभी उसका जौ पूरा नहीं होगा, तो ये सब के सब मैं और आप हम सब के साथ उठ करके दौड़ेंगे अल्लाह की अदालत की तरफ। अल्लाह अकबर, ला इवज लहू, ऐसा दौड़ेंगे कि जिस दौड़ने के लिए कोई टेढ़ नहीं होगी, मतलब उधर जाते हुए कोई इधर उधर हो जाए, इधर उधर खिसके, नहीं नहीं सीधा दौड़ रहे होंगे। वखशात अलस्वात, और आवाजें पस्त हो जाएंगी, लिल रहमान, अल्लाह रहमान की वजह से, फला तस्मउ इल्ला हमसा, तो तू नहीं सुनेगा मगर खिसर पिसर की आवाज। हमसा किसको कहते हैं, आदमी जब चलता है ना टक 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 बजता है, ये नहीं ऊंट जब चलता है तो उसके नीचे देखा होगा पांव के नीचे चर्बी है, क्या निजाम उस मालिक का, बड़ा जानवर है, बहुत वजनी है, फिर ऊपर से वजन उठाता है, तो अगर उसकी हड्डी होती पांव के नीचे तो गिर जाता है ना। आज आपने देखा जिस आदमी की टांग टूट जाती है ना, अल्लाह हम सब की हिफाजत करे, तो उसको मसनूई टांग मिलती है, सबसे कीमती टांग जर्मन वाले बना रहे हैं, 50,000 तक मिलती है, मगर वो टांग भी 6 महीने के अंदर अंदर घिस जाती है, आज तक कोई मसाला इजाद नहीं हो सका कि वो घिसे ना, मगर हमारी टांगें कभी घिसती नहीं, अब दूसरी तो बराबर रहती है और वो घिस जाती तो वो छोटी हो जाती है, तो ये फिर लंबी फिर बंदा लगाने लगता है। अल्लाह, ऊंट का अल्लाह ने कैसा पैर बनाया, उसके नीचे चर्बी रखी, इतनी ज्यादा चर्बी है कभी देख लीजिएगा, इसलिए जब वो चलता है ना तो उसका पाँव घिसता नहीं और वो टक टक नहीं बजता बल्कि ठप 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 ऐसे आवाज आती है, लोगों की आवाज नहीं सुनेंगे सिवाय हमसा, ऊंट के पाँव के चलने की खिसर खिसर की आवाज के सिवा, क्यों घबराहट खौफ डर, कोई किसी से पूछे क्या हुआ कहाँ जा रहे हैं, अदान लग गई क्या, हिम्मत कहाँ है पूछने की, चुप कोई नहीं बोल सकता है, लेकिन ये इब्तदाई दौर होगा, जब वहां पहुंचेंगे तो फिर उसको कुरान ने कहा यौम तनाद, फिर चीखेंगे फिर चिल्लाएंगे, फिर कोई आवाज सुनी तो कान में नहीं पड़ेगी, जो कि सारे चीख रहे सब चिल्ला रहे, लेकिन अदालत में जाने तक फला तस्मउ इल्ला हमसा, यौम इज़िन ला तन्फ़उ शफ़ा, उस दिन सिफारिश नफा नहीं देगी, इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान, उसको सिफारिश नफा देगी जिसके लिए रहमान हुक्म देगा, अल्लाह ने हुक्म दिया कि इसकी सिफारिश कीजिए, और अंबिया को हुक्म दिया, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफात फरमाई, फिर उलमा, फिर सुलहा, फिर हुफ्फाज, फिर शुहदा, सब सिफारिश करेंगे, मगर किसकी करेंगे, जिसकी सिफारिश करने के लिए अल्लाह फरमाएगा, ये नहीं है कि अल्लाह जहन्नम में डालना चाहता है,
और कोई शफात के जरिए से किसी को जन्नत में ले जाए। लिमन अज़िना लहुर रहमान, इसके मन अज़िना लहुर रहमान, इसके लिए रहमान इजाजत देगा। वरज़िया लहु कौला, और जिसकी बात को उसने पसंद किया होगा। इसके दो मान, एक माना ये है कि शफात करने वाले की बात को पसंद किया अल्लाह ने, तो अल्लाह फरमाएगा इसकी करो। लेकिन दूसरा माना ये कि जिसने दुनिया में ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा था और अल्लाह ने उसके पढ़ने को कबूल कर लिया था, उसके लिए होगा कि चलो इसकी सिफारिश करो। और जिसने दिल से नहीं पढ़ा था और सच्चा ईमान वाला नहीं था, ऐसे लिस्ट में चाहे मुसलमानों के भी था, और उसके लिए ना शफात है ना उसको शफात नफ़ा है। यालमा बैन अयदीहिम, तो किसके लिए इजाजत होगी और किसकी बात को अल्लाह पसंद करेगा, ये कैसे पता चलेगा? फरमाया अल्लाह से कोई छुप सकता है? यालम, जानता है, मा बैन अयदीहिम, जो इंसानों के सामने है, वमा खल्फहुम, और जो इंसानों के पीछे है, वला युहीतून बिही इल्मा, और इंसान घेर नहीं सकते हैं अल्लाह ताला को इल्म के एतबार से। अल्लाह को वो जानना चाहे, अल्लाह की बातों को मालूम कर ले, आदमी के बस में ये बात नहीं, अल्लाह जानता है। वमन यअमल मिनस सालिहात, और जो कोई करेगा नेकी में से, वहुवा मुमिन, इस हाल में कि वो ईमान वाला हो, बगैर ईमान की कोई नेकी नहीं, सड़कें बनाओ, पुल बनाओ, हॉस्पिटल बनाओ, भाई जब तक आप खुदा को नहीं मानते तो आपकी नेकी कैसे कबूल हो जाए? कोई आदमी कहे कि मैं इस मुल्क के कानून को नहीं मानता हूँ, मैं इस मुल्क को भी तस्लीम नहीं करता हूँ, और इसके साथ साथ में मेरी एनजीओ लोगों की ये खिदमत करती है, तो मुल्क बर्दाश्त करेगा? नहीं करेगा बर्दाश्त। फला यखाफु ज़ुल्मा, जो नेकी करेगा इस हाल में कि वो मोमिन होगा, वो नहीं डरेगा जुल्म होने से। जुल्म का मतलब कि उसकी नेकियां कम कर दी जाए। वला हजमा, और नहीं डरेगा वो हजम से। हजम के माना कि हड़प हो जाए, उस पर ज्यादती हो जाए, और उसने गुनाह कम किए हो और सजा ज्यादा मिल जाए, ऐसा भी नहीं होगा। उधर मूसा अलैहि सलाम की बात आपने बयान की, जो आपसे 2000 साल पुरानी बात है, आपने किसी से सुनी? अल्लाह ने बताई। इधर आप आखिरत की बातें बयान कर रहे हैं, जिस तरह के सब कुछ आंखों से देख रहे हैं, ये क्यों बयान कर रहे हैं? फरमाया इसलिए कि ये कुरान आप पर उतर रहा है, आप क्योंकि मेरे पैगंबर हैं, और ये बातें इस बात की दलील है कि आप मेरे नबी हैं। वकज़ालिका अंज़लनाहु, और इसी तरह हमने इसको उतारा, कुरआनन अरबिया, अरबी जबान में पढ़ी जाने वाली चीज बना ली। वसर्रफना फीही, और इसमें हमने घुमा फिरा कर बयान किया, मिनल वईदी, धमकियों को, कभी दुनिया की सजा बयान की, देखो फिरौन का क्या हुआ, नाफरमानों का ये हश्र होता है, कभी आखिरत की सजा बयान की जा रही है घुमा फिरा करके, लअल्लहुम यत्तकून, ताकि वो बच जाए शिर्क करने से, कुफ्र करने से, खुदा की नाफरमानी करने से। और दिखा, या ये हमारा बयान करना पैदा करें उनके अंदर नसीहत को, तो वो नसीहत हासिल करें। फतआलल्लाहुल मलिकुल हक, तो बुलंद वाला है अल्लाह, अल मलिक जो बादशाह है, अल हक जो बरहक है। वला ताजल बिल कुरान मिन कब्ल अन युक्ज़ा इलैका वहयुह, वकुर रब्बि ज़िदनी इल्मा, और आप कुरान के साथ जल्दी न कीजिए। ये यहाँ नहीं, इसके अलावा दो मुकाम पर और भी है यही अंदाज, कि आप कुरान के बारे में जल्दी ना कीजिए। मतलब जब वही नाजिल होती थी, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राईल अलैहि सलाम के साथ साथ जल्दी जल्दी पढ़ते थे कि कहीं भूल न जाए। फरमाया ये कोई हिफ्ज की दरसगा थोड़ी है, आप नहीं भूलेंगे, हम आपको जो पढ़ाएंगे फला तंसा, तो फिर आप कभी भूलेंगे नहीं। वला ताजल बिल कुरान, आप कुरान लेने में जल्दी ना कीजिए, मिन कब्ल अन युक्ज़ा इलैका वहयुह, इससे पहले कि पूरी की जाए उसकी वही आपकी तरफ। हाँ, जब वही पूरी हो जाए उसके बाद आप कुरान। वकुन रब्बी ज़िदनी इल्मा, और आप भी है मेरे रब, ज्यादा कर तू मुझको इल्मन, इनके लिबास से। एक ही चीज है जिसकी ज्यादती मतलूब है, वो है इल्म। इल्म जितना भी हो जाए वो ज्यादा नहीं। बहुत सारे लोग कहते हो ज्यादा मत पढ़ो, इल्म का बोझ हो जाएगा तुम्हारे ऊपर।
अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर के कोई आलिम हो सकता है नहीं। लेकिन अल्लाह फरमा रहा है कि तब भी दुआ करो कि खुदा और ज्यादा और ज्यादा और ज्यादा इल्म में इजाफा फरमा। وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ مِنْ قَبْلُ فَنَسِيَ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا। بنی اسرائیل مصر سے نکلے تھے اللہ کی محبت میں نکلے اللہ کی توحید کی وجہ سے نکلے اور کنارے پر پہنچے تو مشرک ہو گئے۔ اس سے ایک بات سمجھ میں آئی کہ آدمی کو بار بار اپنے اعمال کا محاسبہ کرنا چاہیے۔ میں کہیں پھسل تو نہیں رہا، میں کہیں ادھر ادھر تو نہیں جا رہا۔ فرمایا یہ بات تو تمہیں پیچھے سے وراثت میں ملی۔ کہاں سے؟ آدم علیہ السلام نے بھی وعدہ کیا تھا کہ میں کسی درخت کا اس درخت کا میوہ نہیں کھاؤں گا، لیکن اس کے باوجود وہ بھول گئے۔ تو تم بھی اسی طرح بھول سکتے ہو، چونکہ بھولنے والے کی اولاد ہو اس لیے بچ کر بھی رہو، ہوشیار ہو۔ وَلَقَدْ عَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمَ، اور ہم نے عہد لیا تھا آدم علیہ السلام سے، من قبل، اس سے پہلے، فنسیا، تو وہ بھول گئے۔ اور کیا بھولے؟ آگے مفعول موجود نہیں ہے، جب موجود نہ ہو تو عام ہو جاتا ہے، تو اس کا مطلب کیا بھولے؟ بہت کچھ ہو سکتا ہے، سبھی ہو سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ نے کہا تھا اس درخت کو نہیں کھانا، یہ بات ہی بھول گئے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کہا تھا اس درخت کو نہیں کھانا، وہ سمجھے اس درخت کے لیے کہا، بھول گئے اصلی درخت کو۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شیطان کو کہا تھا یہ تمہارا دشمن ہے، بھول گئے کہ شیطان ہمارا دشمن ہے، یاد ہی نہیں رہا۔ اور انبیاء کرام کو ہم کہتے ہیں کہ نبوت سے پہلے بھی وہ معصوم تھے، ان سے گناہ نہیں ہو سکتے تھے۔ اس پر بہت سارے ٹیڑے دماغ کے لوگ کہتے ہیں دیکھو جی آدم علیہ السلام سے خطا ہوئی ہے، کیسے کہہ سکتے ہو آپ مایوس معصوم ہیں؟ جی ہاں بالکل معصوم ہیں۔ اگر دنیا میں کسی سے بھول سے کوئی غلطی ہو جائے تو وہ گناہ شمار ہو جائے گا؟ نہیں۔ ابھی ہم سب روزے سے ہیں، اگر غلطی سے کوئی پانی پی لیں تو ٹوٹ جائے گا روزہ؟ نہیں نہیں نا ٹوٹے گا۔ تو حقیقت میں جب وہ بھول گئے تو یہ خطا تھی نہیں، یہ تو ان کے مرتبے اور مقام کے اعتبار سے لغزش شمار کی گئی، ورنہ حقیقت میں یہ کوئی لغزش ہے نہیں ہے۔ وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، اور نہیں پایا ہم نے ان کے لیے پختگی، پختگی نہیں پائی۔ اس کے دو معنی، ایک معنی یہ کہ آدم علیہ السلام نے فرمایا تو تھا کہ میں اس درخت کو نہیں کھاؤں گا اور شیطان کو اپنا دشمن سمجھوں گا، لیکن اس وعدے کے اوپر وہ پورے طور پر ڈٹ نہیں سکے، آخر بھول گئے۔ لیکن دوسرا معنی یہ کہ جان بوجھ کر کے انہوں نے نہیں کھایا، وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا، اس درخت کے کھانے میں ان کے اندر کوئی اللہ کی نافرمانی کرنے کا ارادہ نہیں تھا، بس بھول گئے تھے۔ یہ معنی زیادہ ہو رہا ہے نصیحت کی وجہ سے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ، اور یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا اسجدوا لآدم، سجدہ کرو تم آدم علیہ السلام کے لیے۔ اور آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ کرنے کے تین معنی بتائے تھے۔ پہلا معنی آدم علیہ السلام کو قبلہ بناؤ، مگر سجدہ کس کو کرو؟ دوسرے معنی خالی جھک کر کے سلامی پیش کرو۔ تیسرے معنی نہیں، سجدہ ہی مقصد تھا لیکن اللہ کے حکم سے تھا، سچے طور پر توبہ کرتا ہے۔ لیکن توجہ ہو سکتی ہے، غیر ایمان والوں کے ہم اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، وہ بھی اس طرح تصرف کرتے ہیں، تو شیطان بھی دنیا میں رہ کر کے تو یہ وسوسہ ڈال رہا تھا، گیا نہیں تھا جنت میں۔ اور وہ جو کہانی ہے وہ سب بائبل کی گھڑی ہوئی کہانی ہے۔ وَقُلْنَا يَا آدَمُ، تو ہم نے کہا آدم علیہ السلام، اِنَّ هَذَا عَدُوٌّ لَكَ، بے شک یہ آپ کا دشمن، والی زوجکا، اور آپ کی بیوی کا دشمن ہے، بلا یخرجنکما، تو چاہیے کہ نہ نکال دے تم دونوں کو، من الجنت، جنت سے، فتشقا، تو اگر یہ نکالے گا تو تم مشقت میں پڑ جاؤ گے، ایک معنی۔ اور دوسرے معنی اس کے، اگر یہ نکالے گا تو تم محروم ہو جاؤ گے، پھر کامیاب نہیں ہوں گے، دنیا میں جانا پڑے گا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اسی موقع پر اس آیت کی تفسیر میں ایک حدیث نقل کی، اور بھی کچھ مقام پر انہوں نے نقل کی ہے یہ حدیث۔ کیا؟ لقی موسیٰ آدم، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی حضرت آدم سے ملاقات ہوئی، تو موسیٰ علیہ السلام نے آدم علیہ السلام سے کہا، ابا جی آپ ہی کی وجہ سے یہ ساری پریشانیاں ہیں، آپ نے ساری انسانیت کو، اپنی ساری اولاد کو مشقت میں ڈالا، آپ نہ کھاتے وہ دانا، وہ درخت کا پھل نہ کھاتے، تھوڑی دیر صبر کر لیتے، ہم بھی جنت میں بیٹھے رہتے، کائی بھی مصیبتیں آتی۔
आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं तो वो हूँ मगर आप तो वो हो इस तफा का जिसको अल्लाह ने चुना है अपने लिए और आपकी खास तौर से परवरिश की है। वो अंजल अलैका तौरा और अल्लाह ने आपके ऊपर तौरात नाज़िल की है। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया बेशक मैं वही हूँ। तारीफ फरमाई लेकिन उसके बाद फरमाया तो क्या आपने तौरात में नहीं पढ़ा है कि मेरे लिए ऐसा करना मेरे पैदा होने से पहले लिख दिया गया था और मैं इसके करने के लिए मजबूर था क्योंकि मैं तो खलीफतुन फिल अर्ज था तो मैं तो जन्नत में रहने वाला था ही नहीं। क्या आपने ये पढ़ा कि नहीं पढ़ा? कहाँ ये तो पढ़ा है। फहाजा आदम मूसा तो इस तरह आदम अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को हरा दिया। बाप आखिर बाप है बेटा फतश का तो वहाँ इमाम बुखारी ने मुशक्क़त का तर्जमा किया है कि आपने हमको मुशक्क़त मिला। इन्नलका अल्ला तजुअ फीहा वला तारा ऐ आदम अलैहिस्सलाम आप दाना न खाएं। इन्नलका बेशक आपके लिए ये बात है अल्ला तजुअ कि आपको जन्नत में भूख भी नहीं लगेगी वला तारा और आप कभी नंगे भी नहीं होंगे। खुद ब खुद जन्नती लिबास मिलता रहेगा और जन्नत के खाने मिलते रहेंगे। व अन्नका ला तज़मा फीहा और ये बात कि आपको कभी धूप नहीं लगेगी जन्नत में और नहीं ला तज़मा आप कभी प्यासे नहीं होंगे वला तज़हा और आपको कभी धूप भी नहीं लगेगी। वसवसा इलैहि शैतान तो वसवसा डाला शैतान ने इलैहि उनकी तरफ। कहाँ से डाला? दुनिया से ही वहाँ डाला। वहाँ जाने की जरूरत उसको नहीं पड़ी है और वो परों शहरों में घुसना वो सब हवाई बात। अला या आदम कैसे वसवसा डाला उसने? उसने सबसे पहले हजरत आदम से बात की कहा ऐ आदम अलैहिस्सलाम हल अदुल्लुका क्या मैं आपको बताऊँ आला शजरा एक ऐसा दरख्त अल खुल्द जो हमेशा रहने वाला है और जो उसको खा लेगा वो भी हमेशा रहेगा। व मुल्किन और ऐसी बादशाही बताऊँ ला यबला जो कभी पुरानी नहीं होगी हमेशा बाकी रहेगी। चाहते हो आप ऐसा दरख्त बताऊँ मैं और ऐसी बादशाही बताऊँ मैं? मतलब ये देखो अगर आप जन्नत में रहोगे तो अल्लाह का दीदार नसीब होगा लेकिन अभी आपको खतरा है पता नहीं कब आपको दुनिया में भेज दिया जाए इसलिए कि आप तो इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा ज़मीन में खलीफा बनाए गए हो। मैं आपको एक ऐसा दरख्त बता सकता हूँ कि जब आप उसका दाना खाओगे आप हमेशा जन्नत में रहोगे हमेशा अल्लाह का दीदार नसीब होगा वो बादशाही मिल जाएगी जो कभी फना होने वाली नहीं है। लेकिन ये वसवसा उसने किसके दिल में डाला पहले? और सूरह आराफ में है फवसवसा लहुमा दोनों के दिल में डाला तो इसको उसके साथ जोड़ा तो क्या समझ में आया? पहले वसवसा किसके दिल में डाला? आदम अलैहिस्सलाम के और उसके बाद किसके दिल में डाला? हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के दिल में डाला। अब वो जो कहावत लोगों ने घड़ी हुई है ना कि नहीं पहले हजरत हव्वा के दिल में डाला उन्होंने तैयार किया कहावत ऐसे हवा हम पढ़ते भी नहीं हैं वो सब बाइबल की बातें हैं लेकिन दुख यह है कि कई मरतबा मुसलमान भी इन चीज़ों को बयान करते हैं। अला का क्या मैं आपको रहनमाई करूँ ऐसे दरख्त की जो हमेशा रहने वाला ऐसी बात चाहिए कि ला अल्लाह जो कुरान नहीं होगी वह आला तो दोनों ने खाया मिनहा उस दोनों ने खाया इतने तो बदल तो जाहिर हो गई नहुमा दोनों के लिए सब आत्मा दोनों की शर्माहें व तफीका और शुरू किया आदम अलैहिस्सलाम ने तफीका दोनों ने शुरू किया यखसिफाने चिछाने लगे अलैहिमा अपने ऊपर वरकिल जन्ना जन्नत के पत्ते उन पत्तों को जोड़ जोड़ के अपना लिबास बनाने लगे अपनी शर्म की जगहों को छुपाने लगे। व आसा आदम रब्बा और नाफरमानी हो गई आदम अलैहिस्सलाम से रब्बा हूँ अपने रब की बाबा तो वो फिसल गए मगर कैसे फिसले वो पीछे गुजर गया ना कि क्या किया ये नसिया भूल गए वलम नजिद लहु अज़्मा और आपने इरादे से जान बूझ करके गलती नहीं की और ऐसी गलती तो हकीकत में कोई गलती शुमार नहीं होगी। तुम हज तबा और अब तो फिर चुन लिया उनको उनके रब ने तोबा कबूल होगी फता वाले ही तो अल्लाह ने उनकी तोबा कबूल फरमा ली वादा अल्लाह ने उनको क्या कर दी रहनुमाई कर दी। ये जन्नत में तोबा कबूल हुई कि दुनिया में आकर के जन्नत में दुनिया में जन्नत में अभी दुनिया का कोई तस्करा आया नहीं जब हम खुले नाक जाते थे भाई अभी तो बात नहीं ना पहुंची ये सब कहाँ हो रहा है जन्नत जन्नत में हो गया सब कुछ तोबा भी कबूल हो गई चुन भी लिया अल्लाह ने
आलम पिता। फिर अल्लाह ने फरमाया ये पिता उतरो आप दोनों यहां से। क्यों? जब तौबा कबूल होगी तो उतारा क्यों गया? फरमाया इसलिए कि एक है गुनाह का माफ होना और एक है उसके असर का चढ़ना। तो असर तो चढ़ता क्या रहेगा, आप तो जाना तो पड़ेगा यहां से। ये तौबा वहीं कबूल हुई। और इसके मुकाबले में जो बहुत सारे किस्से कहानी आप सुनते रहते हैं दुनिया की, तो किस्से कहानियां कुरान के मुकाबले में वो बातें चलने वाली नहीं। आलमिका मिनहा, फरमाया उतरो दोनों के दोनों मिनहा यहाँ से, जमीअन सारे के सारे। सारे के सारे मतलब आप भी और आपकी ज़ुर्रियत भी उतरे। बाबुकुम लिबाद नादु, तुम आपस में एक दूसरे के दुश्मन होंगे। एक दूसरे से मतलब आपकी औलाद आपस में लड़ती भी रहेगी और शैतान तुम्हारा दुश्मन और तुम उसके दुश्मन। फइन मायातियन्नकुम मिन्नी हुदा, तो बस अगर वो ये बात कि आए तुम्हारे पास मिन्नी मेरी तरफ से हुदा हिदायत। फमनित्तबा हुदाया, तो जिसने पैरवी की मेरी हिदायत की फला या दिल्लू, तो वो नहीं भटकेगा वला यशका और नहीं वो मुशक्कत में पड़ेगा। वमन अरदा अन ज़िक्री, और जो मेरी याद से मुँह मोड़ेगा। मैंने हिदायत भेजी, हिदायत आई मगर इसने मुँह मोड़ लिया, फिर क्या होगा? सजा तो असल आखिरत में मिलेगी मगर एक सजा दुनिया में होगी इसकी। और जो अल्लाह की याद से मुंह मोड़ेगा गुमराह होगा, तो असल सजा कहाँ है उसकी? आखिरत में। लेकिन एक सजा उसको दुनिया में मिलेगी। कौन सी सजा? इन्ना लहू मईशतन ज़ंका, उसके लिए तंगी की जिंदगी, तंग जिंदगी गुजारेगा। और ये नहीं कहा कि गुर्बत की जिंदगी, ज़ंका टेंशन की जिंदगी। टेंशन, सुकून नहीं, चैन नहीं, इत्मीनान नहीं। बादशाह बने तो तब परेशान, वजीर बने तो तब परेशान, अफसर बने तो तब परेशान, मातहत बने तो तब परेशान। गम का तंगी में रहेगा सारी जिंदगी। कभी खुद खुदकुशियां करे, कभी ट्रेन के नीचे सर दे के मरेगा। वना शुरू हो यौम अल क़यामा, और उसको हम इकट्ठा करेंगे क़यामत के दिन नामा, इस हाल में कि वो अंधा होगा। लेकिन ये अंधा होगा, और हमें पीछे पिछली सूरत में हमने क्या पढ़ा था? अब सिर भी हिम वास्मी जमाना, उस दिन वो कितना देखने वाले हैं और कितना सुनने वाले भूल गए। और फिर मैंने दूसरी आयत पेश की थी सूरह अलिफ लाम मीम सजदा की, कि महशर का मैदान देखते क्या कहेंगे? रब्बाना अबसरना वसमीना, ऐ खुदा हमने देख भी लिया और हमने सुन भी लिया, तो फिर ये अंधे कब होंगे? हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के एक कौल से, बिल्कुल इसी के लिए नहीं दूसरे मौके के लिए, उससे ये बात समझी गई कि कभी कभी बिल्कुल अंधे होंगे और कभी अल्लाह ताला दिखाएगा। और अक्सर मुफस्सिरीन कहते हैं कि जब कब्रों से उठेंगे और महशर के मैदान में पहुँचेंगे, इस बीच में अंधे रहेंगे, और जब महशर के मैदान में पहुँचेंगे तो फिर दोबारा देखने भी लगेंगे और सुनने भी लगेंगे। قال ربي لما حشرتني أعمى، تو یہ قبروں سے اٹھتے کہے گا میرے رب لما حشرتني، تو نے کیوں جمع کیا مجھ کو أعمى اس حال میں کہ میں اندھا ہوں؟ وقد كنت بصيرا، حالانکہ میں تو دیکھنے والا تھا، کیا ہو رہی ہے چکر؟ قال كذلك، فرمایا اسی طرح ہونا چاہیے، كذلك بات ختم ہے، اسی طرح ہونا چاہیے، کیوں اس طرح ہونا چاہیے تھا؟ عدد کا آیاتنا، آئیں تھی تیرے پاس ہماری آیتیں، فنسیتها، تو تم کو بھول گیا، وكذلك اليوم تنسى، آج تم کو بھی اسی طرح بھلا دیا جائے گا، دنیا میں تم ہم کو بھول گئے، اب ہم تم کو جہنم میں ڈالیں گے اور ہم تم کو بھول جائیں گے، اللہ بھولتا نہیں ہے، مطلب یہ ہے کہ پھر تم چیخو گے، چلاؤ گے، کوئی تمہارے چیخنے چلانے کی طرف توجہ نہیں دے گا، ورنہ اللہ ہم بھولتا جائے، یاد تو اس کو سب کچھ ہے، مگر ان کے چیخنے چلانے پر کوئی فریاد رسی کرنے والا نہیں ہوگا۔ فَالْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، دوسری جگہ جس طرح تم آج کے دن کو بھول گئے تھے، اب تم ہمیشہ کے دن لیے بھلا دیے گئے۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي، اور اسی طرح ہم سزا دیتے ہیں من اسرافا، اس آدمی کو جو حدوں کو کراس کر جاتا ہے۔ وَلَمْ يُؤْمِنْ بِآيَاتِ رَبِّهِ، اور جو اپنے رب کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتا۔ وَلَا عَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَدُّ، اور دنیا میں جو سزائیں ملتی ہیں یہ چھٹ مٹ گھٹنائیں ہیں، اس کے اوپر آخرت کی سزا کو قیاس نہیں کر سکتے۔ اور قسم بخدا آخرت کا عذاب اشدُّ، بڑا سخت ہے۔ وَأَبْقَى، اور باقی رہنے والا ہے۔ ہائے افسوس،
क्या हो गया दुनिया के लोगों को, ये इससे इबरत क्यों नहीं हासिल करते कि हमसे पहले भी इन खंडरात में कोई रहता था, फिरौन का बेड़ा गर्क हुआ मगर पीछे आने वालों ने उससे कोई सबक हासिल नहीं किया। कौमें आद मरी, कौमें समूद मरी, कौमें लूत मरी, हर मुल्क में मुख्तलिफ कौमें मरी मगर उन कौमों के निमटने से बाद वालों ने कोई सबक हासिल नहीं किया। क्यों फरमाया इसको कुरान में अवलम यहदी लहुम, तो क्या नहीं उनको हिदायत मिलती है, लहुम क्या हिदायत नहीं देते हैं उनको, ये बात नहीं हिदायत देती है, कम अहलकना कितने हलाक किए हमने कबलहुम इनसे पहले, मिनल कुरून जमाने के लोगों में से, यमशून फी मसाकिनहिम ये चलते हैं उनके रहने की जगहों में। आज भी लोग लाल किला देखते हैं, शेरशाह सूरी का किला देखते हैं, पांडू और कौरव के खंडरात देखते हैं, जो दारा और द्रब्बा के हैं वो खंडरात देखते हैं मगर उनसे कोई सबक हासिल नहीं करते। तबसरे करते हैं कि ये बड़ा बादशाह था जनाब, ये क्या करता था, भाई जो हौस था ना मोहम्मद शहर गीले ने क्या किया, उसने कहा किस किस को प्याले भर के देता हूँ मैं, हौस में भर दो शराब और हर आदमी वही मुँह लगा कर पीते हो जितना पीना है, ये उनके खंडरात हैं, बस ये तबसरे करते रहते हैं। एक हमारे दोस्त थे, वो एक मरतबा आए कहने लगे कि मुझे दिल्ली घुमाओ तो हम लोग ले गए पढ़ने के ज़माने की बात है, तो उसने बहुत सारे इलाके देखे, लाल किला देखा, ताजमहल है, जामा मस्जिद, के बाद में हमने उसको कहा तबसरा करो, तो उसने दो लफ्ज़ों में तबसरा किया, कुबूर अजदादीना तर्फ किया लेना। हमने कहा क्या देखा, कहा मैंने देखा बाप दादा की मेरे कमरे हैं और मेरा मरसिया पढ़ रहे हैं, मरसिया तो मुर्दे का पढ़ा जाता है, वो कह रहा था ये कमरे हमारा मरसिया पढ़ रही है कि हम तो मर गए, हमें देखकर तुमने कोई सबक हासिल किया, तुमने क्या किया, कम हलकना कितने हलाक किए हमने इनसे पहले, मिनल कुरून में ये जमाने के लोगों में से, यमशून फी मसाकिनहिम ये चलते हैं उनके रहने की जगहों में, इन फी ज़ालिका लायात बेशक इसमें निशानी है, लिउलिन नुहा अक्ल वालों के लिए, वलौला कलिमतुन सबक़त मिन रब्बिक, और आज के नाफरमानों को अल्लाह सजा क्यों नहीं देता, और ये बड़ा अहम सवाल बार बार आदमी के जहन में आता है, बड़ा ज़ालिम है खुदा इसको अज़ाब क्यों नहीं देता है, फरमाया ये दुनिया अज़ाब की जगह नहीं, ये सजा मिलने की जगह नहीं, ये जज़ा पाने की जगह नहीं, ये जगह करने की जगह है, वलौला कलिमतुन और अगर एक बात ना होती, सबक़त मिन रब्बिका जो तेरे रब की तरफ से पहले से तय हो गई थी, अगर वो बात ना होती, वअजलुन मुसम्मा और अजाब के लिए मुतय्यना वक्त न होता, पहले से वक्त तय किया हुआ न होता तो क्या होता, लकान निजामा तो अजाब हो जाता चिपकने वाला, लेकिन एक बात है उसकी वजह से नहीं आता, कौन सी बात है, बात ये अल्लाह ने तय की हुई है कि वो सजा देने से पहले लंबे अरसे तक ढील देता है ताकि कोई ये ना कह सके कि खुदाया तुमने हमको मौका नहीं दिया, और दूसरा ये कि हर एक की सजा का वक्त मुतय्यन है। अब अबू जहल कह रहा था अभी क्यों नहीं अजाब आ रहा, अभी क्यों नहीं अजाब आ रहा है, अजाब तो तय है भाई तेरे लिए बदर में, तो जो अजाब बदर में तय है वो यहाँ कहाँ से आ जाएगा, बस फिर मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आप डट जाए अलाना यकूलून उन बातों पर जो ये कहते हैं, रात की घड़ियों में फसबिह तो आप तस्बीह कीजिए, और दिन के किनारों में लअल्लका तरदा ताकि आप राजी हो जाए, अजीब बात, आप तस्बीह कीजिए ताकि आप राजी हो जाए, आप किससे राजी होंगे, आपका दीन फैले और बेदीनी सारी दुनिया से मिटे, आप तस्बीह कीजिए हम्द कीजिए आप खुश हो जाएंगे, आपका दीन गालिब आएगा, आपका दीन फैलेगा, बढ़ेगा तो बढ़ता चला जाएगा, चढ़ेगा तो चढ़ता चला जाएगा। ये जो कहा कि सूरज के तुलू होने से पहले और डूबने से पहले और रात की घड़ियों में, इसमें पांच वक्त की नमाज आ जाती है, लेकिन आप खींच खींच करके साबित करने की कोशिश कीजिए, क्यों, इसलिए कि सूरत मक्की है और उस दौर की है कि जिसमें अभी पांच नमाजें फर्ज नहीं हुई हुई नहीं थी, तो गोया यूं कहना चाहिए कि पांच नमाजों के फर्ज होने से पहले भी इन इन वक्तों के अंदर कसरत के साथ अल्लाह को याद करने की ताकीद की जाती थी,
अगरचे नमाजें फर्ज भी नहीं हुई, लेकिन इन वक्तों के अंदर ही अल्लाह को याद करने के लिए ताकीद करवाते थे और फरमाया आप अल्लाह को याद करो और अल्लाह के दीन की और आखरत की फिक्र में लग जाएं, और इनको माल और दौलत क्या दिया गया इस फिक्र को जो ना वला तमुतन्ना, और आप लंबा ना करें आई नहीं का अपनी दोनों आंखों को इला मा उस दौलत की तरफ मत का आना जो जिंदगी गुजारने के लिए हमने दी है, भी जो दौलत दी है अजवाज मिनहुम उनमें से मुख्तलिफ किस्म के लोगों को ज़हरा तन्हाया की दुनिया दुनियावी जिंदगी की चमक धमक सहारा के माना चमक धमक जो हमने इनको दुनिया की जिंदगी की चमक दी है आप इसकी तरफ आंख उठा कर भी न देखें वरना तोहीन हो जाएगी हमारे दीन की। कुरान जैसी नियामत आपको मिल गई है अब आप इस कमीनी दुनिया की तरफ एक निगाह भी नहीं देखना जो हमने दुनिया अजवाज मिनहुम उनमें से मुख्तलिफ किस्म के लोगों को मुख्तलिफ कौन हो गए कुछ मुलाजमतों मुलाजमों को दी वैसे मुलाजमत नहीं इस तरह है कुछ मजदूरों को मिली और कुछ ताजरों को मिली और कुछ और कारोबारियों को मिली और कुछ कौम के खड़ बेंचों को मिली लिनफ दिना हम फी ये किस लिए मिली ताकि हम उनका उसमें इम्तिहान लें आप नहीं देखना इसकी तरफ ये तो इम्तिहान के लिए इनको दी है ये इनाम के लिए नहीं दी है वरिस रब्बी का खैर और तेरे रब की रोजी ही बेहतर है वाबका और वही बाकी रहने वाली है असल रोजी तो आखरत में जन्नत में मिलेगी और दुनिया में भी जो तेरा रब तुझे दे दे बस वही बेहतर वामुर अहलका आप रोजी के पीछे ना पड़े तो आप क्या करें वामुर अहलका आप दे अपने घर वालों को भी सलात की नमाज पढ़ने का वस्तबिर अलैहा और आप उस पर नमाज पर डट जाएं ला नसअलुका रिज़्क़ा हम आपसे रोजी कमाना नहीं चाहते नहीं सवाल करते हैं हम आपसे रोजी का नहनु नरज़ुकुका रोजी तो हम आपको देंगे वल आक़िबतु लित्तक़्वा और बेहतरीन अंजाम है लित्तक़्वा परहेज़गारी के लिए उसी का बेहतरीन अंजाम निकलेगा وَقَالُوا لَوْلَا يَأْتِينَا بِآيَةٍ مِّن رَّبِّهِ اور انہوں نے کہا لَوْلَا يَأْتِينَا کیوں نہیں آتے ہیں یہ ہمارے پاس بِآيَةٍ مِّن رَّبِّهِ اور اپنے رب کی طرف سے کوئی نشانی لے کر مطلب کوئی معجزہ لے کر کون سا معجزہ جو ابھی ہم نے سورہ بنی اسرائیل میں پیچھے نہیں پڑے ہیں کیا معجزہ کہ آپ کا سونے کا ایک گھر ہو آپ کا ایک باغ ہو اس کے بیچ میں نہریں بہہ رہی ہوں اور آپ کیا کریں सीढ़ी लगाकर आसमान पर चढ़े और वहां से हम सबके लिए एक किताब यानी लेटर लेकर के आ जाए ये निशानी क्यों नहीं आपके पास आती अवलम तक उतना अवलम तक तीन महीने ना तुम आपस में बोला अवलम और क्या नहीं आई अवलम तक थी और क्या नहीं आई हिम इनके पास भाई ना तू वो साफ निशानी माफ़ सुहफिल उला जो पहले सहीफों में है क्या ये निशानी नहीं है पहले सही में था कि आखिरी मुहम्मद पर कुरान उतरेगा आप पर कुरान उतरा और उसकी एक एक आयत आपके लिए मौजजा आपकी सीरत आपके लिए मौजजा और जो कुछ पिछले सहीफों में कहा गया था वो बिल्कुल उसी तरह पूरा हुआ ये पूरा होना मौजजा नहीं है यानी हजारों साल पहले एक बात कही गई और जैसी कही उसी तरह हो गई तो क्या ये मौजजा नहीं है और ये ऐसी अजीब बात है कि हर दौर के अंदर जो भी कोई बुजुर्ग हस्ती रही उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ जरूर कराया वलम अन्ना हलकनाहुम बिअज़ाबिन मिन क़ब्लि और अगर होती ये बात हलकनाहुम हम कुआला करते बिअज़ाबिन मिन क़ब्लि इससे पहले किसी अजाब के जरिए से किससे पहले कुरान के आने से पहले लकालू तो वो जरूर कहते यही मक्का वाले अगर कुरान के उतरने से पहले उन पर अजाब आता तो क्या कहते लौला अरसलता इलैना क्यों नहीं भेजता भेज दिया तूने हमारी तरफ कोई रसूल वनत्तबी आयातिका तो हम तेरी आयतों की पैरवी करते मिन कबल इससे पहले अन्न दिल्ला कि हम जलील हूँ वनखसा और हम रुस्वा हूँ और ये बात बहुत दफा कुरान पाक ने फरमाई कि अगर मक्का वालों हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले कोई अजाब आ जाता तो ये क्या कहते या खुदा तूने अपना पैगंबर तो भेजा ही नहीं तूने हमारे किताब को नाजिल की नहीं और ऐसी अजाब भेज दिया और अब पैगंबर भी आ गया किताब भी आई मगर मानने के लिए तैयार नहीं होते फनत्ता बिया आयाती का तो हम पीछे चलते तेरी आयतों के मिन कबल इससे पहले अन्नदिल्ला के हम जलील हूँ
وَالنَّخْزَ اور ہم رسوا قُلْ كُلٌّ مُتَرَبِّصٌ فَتَرَبَّصُوا قُلْ آپ فرما دیجئے كُلٌّ ہر کوئی مُتَرَبِّصٌ انتظار کرنے والا ہے فَتَرَبَّصُوا تو تم بھی انتظار انتظار کرو فَسَتَعْلَمُونَ تو ان قریب تم جان لو گے من اصحاب الصراط السوی کون ہے سیدھا راستے والا ومن اهتدى اور کون ہدایت دینے والا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون پچھلی سورت کے اندر فرمایا تھا کہ جب قیامت ان کے پاس آئے گی اچانک تو پھر وہ کہیں گے کیا خدا تو نے کوئی رسول کیوں نہیں بھیجا جب قیامت آئے گی اس سورت نے بات کی شروع کی قیامت کیوں جب قیامت آئے گی تو دنیا میں بات آتی کب آئے گی جواب دیا بس سمجھو آنے والی یہ قرابہ قریب آ لگی ہے الناس لوگوں کے لیے اور وہ غفلت میں پڑے ہوئے اعراض کر رہے مذاق اڑا رہے کیسی ہوگی کیا مر کس طرح کی ہوگی کیا مر مایا ایسا بھی ہوگا مذاق اڑا رہے یہ اس کو مذاق اڑا رہے ہیں لاہیتن قلوبہم اس حال میں کہ ان کے دل کھیل رہے ہیں دوسرا معنی اس حال میں کہ ان کے دل غفلت میں پڑے ہوئے ہیں وَأَسَرُوا النَّجْمَى اور چھپایا انہوں نے سرگوشی کو الَّذِينَ ظَلَمُوا جنہوں نے آپ ظلم کیا تھا کیا ظلم کیا شرک کیا سب سے بڑا ظلم ہے انہوں نے چپکے چپکے آپس میں باتیں کی کانوں میں باتیں کرنے لگے کیا بات کرنے لگے ان ہادا الا بشر مثلکم کیا ہے یہ الا بشر مثلکم مگر تمہارے جیسا آدمی بشر ہے یہ نہیں ہے مگر تمہارے جیسا بشر آپس میں ایک دوسرے کو کہتے ہیں دیکھو کہتے میں نبی ہوں کہتے میں رسول ہوں اور ہیں کیا ہاں بشر کیا دیکھو کمال بات ہے بشر رسول بن رہا ہے بشر نبی بن رہا ہے بشر بھی نبی ہو سکتا ہے یہ شیطان نے لوگوں کے دماغ میں بات ڈالی تھی کہ جو انسان انسان رہے جب تک وہ انسان ہے وہ رسول اور نبی نہیں نبی اور رسول کون ہوگا فرشتہ کیوں وہ کہتے تھے جب نہ کھاتا ہو نہ پیتا ہو نہ بازار جاتا ہو نہ کاروبار کرتا ہو نہ شادی کرتا ہو جو ہمارے طرح شادی کرے جس کے بیوی بچے ہوں جو بازار میں جا کر کے کاروبار کرے اور جو کھائے اور پیے وہ کیسے ہو سکتا رسول یہ اعتراض سب سے پہلے نوح علیہ السلام پر کیا اور اس کے بعد ہر دور میں ہر نبی پر کیا ہر دور میں ہر نبی پر کیا یہاں تک کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی کر رہے دیکھو الذین ظلموا چھپایا سرگوشی کو انہوں نے جنہوں نے ظلم کیا تھا یہ نہیں ہے الا بشر مثلکم مگر تمہارے جیسا بشر افتاتون السحر تو کیا تم جادو کے پاس آ جاؤ گے وانتم تبصرون حالانکہ تم دیکھ رہے ہو یہ جو کچھ پیش کر رہے ہیں وہ کیا پیش کر رہے ہیں بولو نہ سو گئے جادو تو تم جادو کے پاس جاؤ گے دیکھتے بھوجتے ہمارے یہاں محاورہ ہے آنکھوں دیکھے زہر نہیں کھایا جاتا کھا جاتا ہے آدمی زہر مگر انجانے میں کھاتا ہے جب اس کو پتا ہو یہ زہر ہے اور زبان پر رکھتے ہی مر جاؤں گا تو ہمت ہے کسی کی رکھنے کی اسی کو کہتے ہیں آنکھوں دیکھے زہر وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ تم جادو کے پاس جا رہے ہو وانتم لا وانتم تبصرون حالانکہ تم دیکھتے ہو بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر
पहले कहा कि ये इंसान है, इसलिए रसूल है। قال ربي يعلم القول في السماء والارض وهو السميع العليم. جب وہ یہ باتیں کہتے تھے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو سنتے تھے، جب آپ تک یہ باتیں پہنچتی تھی کہ وہ ایسا ایسا کہہ رہے ہیں، آپ کا دل دکھی ہوتا کہ دیکھو میں ان کی ہدایت کے لیے تڑپ رہا ہوں، راتوں کو رو رہا ہوں، دن میں پریشان ہوں، اور یہ میری بلاف لا رہے ہیں، اور یہ بات آپ کو دکھ میں مبتلا کرتی تھی، فور اللہ کی طرف سے تسلی کا سامان. قال ربی، کہا انہوں نے ربی، اے میرا رب. کنہوں نے کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ربی یعلم القول، بے شک میرا رب جانتا ہے بات کو، فی السمائی، آسمان میں بھی، بل ارض، اور زمین میں بھی، وہو السمیع العلیم، اور وہی سننے والا اور وہی جاننے والا ہے. تم جو مرضی کہو، اللہ سب سن رہا ہے. بل قالوا اضغاث احلام، بلکہ انہوں نے کہا کہ اضغاث احلام، مبتدا چھپا ہوا، ہذہ اضغاث احلام. اضغاث ذغصن کی جمع، اور ذغصن کے معنی وہ گھاس کا ٹکڑا جو ہاتھ میں آ سکے، اس کو ہم کیا کہیں گے، گٹھڑ، مٹھا. اضغاث احلام یہ خوابوں کے گٹھڑ ہیں، جو یہ قرآن پاک حضور پیش کر رہے ہیں. کہا یہ کیا ہے؟ خوابوں کے گٹھڑ. جیسے آدمی خواب میں مختلف باتیں دیکھتا ہے، عجیب قسم کی باتیں، ابھی زمین پر ہے، ایک سیکنڈ کے بعد دیکھتا ہے میں آسمان پر جا رہا ہوں، کبھی ہوا میں اڑ رہا ہوں، عجیب عجیب باتیں جو خواب میں دیکھتا رہتا ہے، ویسی باتیں ہیں یہ قرآن بھی. اصل میں یہ خواب میں دیکھے ہوئے پراگندہ خیال ہے. بل افترا ہو، کہنے لگے نہیں یار خواب میں نہیں، بلکہ اس نے اس کو گھڑا ہے، خود بنایا. بل ہوا شاعر، اور اس کو کیا گھڑا ہے، یہی شاعر ہے، شاعری کرنا اس کا کام ہے، اس لیے گھڑ کر لیا. بل یقینا بھی آیا، تو چاہیے کہ وہ لائے ہمارے پاس کوئی نشانی، کوئی معجزہ کیوں نہیں ہمیں دکھاتا، کما ارسل الاولون، جیسا کہ پہلے لوگ بھیجے گئے تھے، جس طرح صالح علیہ السلام نے اونٹنی پیش کی، موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پیش کی جو اژدہا بنی، اس طرح کیوں نہیں معجزہ دکھاتے ہیں؟ قرآن پاک نے جواب دیا، موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی دیکھ کر فرعون ایمان لایا تھا؟ نہیں. اور صالح علیہ السلام کی اونٹنی دیکھ کر قوم سمود ایمان لائے؟ نہیں. جب وہ نہیں لائے تو آج کے ظالموں کو معجزہ دکھایا جائے گا تو ایمان لائیں گے؟ نہیں. ما آمنت قبلہم، ما آمنت، نہیں ایمان لائی قبلہم ان سے پہلے، من قریت، کوئی بستی، اہلکناہا، اس بستی کو ہم نے ہلاک کیا، افہم یؤمنون، تو کیا یہ ایمان لائیں گے؟ جب وہ نہیں لائے تو یہ لائیں گے؟ وما ارسلنا قبلک الا رجالا، ان کے دو اعتراض تھے، ایک اعتراض کہ آپ انسان ہیں، اور دوسرا اعتراض کیا تھا؟ دوسرا ان کا اعتراض تو نہیں تھا، لیکن ہو سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ رسول کس کو بناتا ہے؟ مردوں کو. عورتوں کو رسول کیوں نہیں بناتا؟ قرآن پاک نے ایک ہی جواب دے دیا، دونوں کا ہو گیا. وہ کیا؟ فرمایا آج تک جتنے رسول آئے وہ سب کے سب انسان تھے، اور انسانوں میں بھی کیا تھے؟ مرد تھے. جب آج تک سارے رسول انسان اور مرد تھے، تو تم یہ امید کیسے کرتے ہو کہ ہم کوئی ایسا رسول آئے جو انسان بھی نہ ہو اور مرد بھی نہ ہو، کچھ اور ہو؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ اور انسان اشرف المخلوقات، اشرف المخلوقات کو سمجھانے کے لیے کوئی افضل مخلوق کا آئے گا بندہ؟ وما ارسلنا، اور ہم نے نہیں بھیجا قبل، وما ارسلنا قبل، کا نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے، ان رجالا، مگر مردوں کو، نوحی الیہم، ہم ان کی طرف وحی کرتے تھے. فاسألوا اہل الذکر، پوچھ لو تم اہل الذکر، ذکر والوں سے، جو تم سے پہلے جن لوگوں کے پاس آسمانی کتابیں تھیں، ان سے پوچھو، ان کنتم لا تعلمون، اگر تم نہیں جانتے ہو. وما جعلناہم جسدا، اور نہیں بنایا ہم نے ان نبیوں کو جسدا، ایسا جسم، لا یاکلون الطعام، جو کھانا نہ کھاتا ہو. وما کانوا خالدین، اور وہ ہمیشہ رہنے والے بھی نہیں تھے. آج تک اتنے آئے، ہم نے کسی کو ایسا جسم نہیں بنایا جو کھانا نہ کھاتا، وہ بھی کھانا کھاتے تھے تو آپ بھی کھانا کھاتے. یہ اس اعتراض کا جواب ہے جو وہ کیا کہتے تھے، مہل ہاتھ رسول،
ये कैसे रसूल हो सकता है? एक तो खाना खाता है और बाजार में जाता है। वमा अरसलना क़ब्लक, और हमने नहीं भेजा आपसे पहले, इल्ला रिजालन, मगर मर्दों को, नूही इलैहिम, हम उनकी तरफ वही करते थे, फसअलू अहलल ज़िक्र, तो तुम पूछ लो ज़िक्र वालों से, कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम नहीं जानते। वमा जअलनाहुम, और हमने नहीं बनाया उनको, जसदन, ऐसा जिस्म, ला याकुलून अत्तआम, जो खाना न खाते हों, वमा कानू खालिदीन, और नहीं थे वो हमेशा रहने वाले। ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ, फिर हमने वादा उनको सच कर दिखाया। فَأَنْجَيْنَاهُمْ, तो हमने उनको निजात दी। وَمَنْ نَشَاءُ, और उनको जो उसको हमने चाहा। وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ, और हमने हद उसके क्रॉस करने वालों को हलाक किया। لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا, لَقَدْ أَنزَلْنَا, यकीनन हमने उतार दी इलैकुम, तुम्हारे लिए किताबन, ऐसी किताब, फीहि ज़िक्रुकुम, जिसमें तुम्हारे लिए तुम्हारी नसीहत है और तुम्हारा तज़किरा है, तुम्हारा ज़िक्र खैर है दुनिया भर में तुम्हारी, जिसकी वजह से इज्जत है। अफला तअक़िलून, तो क्या वो क्या तुम अक़ल से काम नहीं लेते हो? वकम क़समना मिन क़रिया, और कितनी ही बस्तियाँ हैं, क़समना, हमने उनको पीस दिया, क़समा तोड़ ताड़ देना, तहस नहस करना, मुबालगे का तर्जमा पीस डाला हमने। कानत ज़ालिमतन, बस्तियाँ ज़ुल्म कर रही थी। वानशाना, और हमने पैदा किया बाद बस्तियों के बाद कौमन आखरीन, दूसरे लोगों को। फलम्मा अहस्सू बासना, तो कितनी बस्तियाँ थी वो भी यही काम करते थे जो तुम करते हो, जब उन पर अज़ाब आता था तो क्या करते थे? फलम्मा अहस्सू, तो जब उन्होंने महसूस किया, बक्सना, हमारी पकड़ को, फिदाहुम मिन्हा यरकुदून, अचानक वो उससे यरकुदून, रकाज़ा यरकुदू के माना जानवर को एड़ी लगा करके भगाना, जब अजाब आया तो अचानक वो जानवर को एड़ियाँ लगा करके भागने लगे वहां से। बाद लोगों ने तर्जमा कर दिया वो एड़ियाँ लगने लगती, ठीक तर्जमा है नहीं, मिन्हा उससे एड़ियाँ मारकर भागने लगे, मिनहा की वजह से लाजमी माना निकला कि वहां से निकलने लगे, जब भागे यहाँ से जलजला आया और लोग भागने लगे तो अल्लाह की तरफ से खामोश आवाज आई। खामोश का मतलब कि किसी और ने नहीं सुनी लेकिन भागने वालों ने सुनी। ला तरकुदु, एड़ लगाकर भागो मत, वर्जिउ, वापस लौटो, इला मा उत्रिफ्तुम, दौलत में जिसके जरिए से तुमको मालदार बनाया गया था। وَمَسَاكِنِكُمْ, और वापस पलटो अपने खंडरात में, لَعَلَّكُمْ تُسْأَلُونَ, शायद कि तुमसे पूछा जाए। आदमी जब कोई जलजला आता है तो अकलमंद और ज़हीन लोग क्या करते हैं? सबसे पहले घरों से निकल कर के भागते हैं, तो उनको कहा जा रहा है कि जनाब आप बड़े पढ़े लिखे आदमी हो, वापस चलो, शायद आपसे मशवरा किया जाए, पूछा जाए कि इस मौके पर जान किस तरह बचाएं। अगर कोई वापस पलटता है, आज दुनिया वही लाना, उन्होंने कहा है हमारी बदबख्ती, इन्ना कुन्ना ज़ालिमीन, बेशक हम थे ज़ुल्म करने वाले। फमा ज़ालत तिल्का दावाहुम, तो मुसलसल करता रहा, तिल्का दावाहुम, यही उनका चीखो पुकार, यही उनका दावा, हत्ता जअलनाहुम, यहाँ तक कि हमने बना दिया उनको हसीदन, कटी हुई खेती की तरह, खामिदीन, और हमने पैदा किया आसमान को और जमीन को, और उस चीज को जो इन दोनों के खेलते हुए, अगर हम चाहते कि हम बनाए लहवन, कोई लहवन लतखज़ना हो, तो हम जरूर भी जरूर उसको बना लेते, मिल्ला दुन्ना खास अपनी तरफ से, अपनी तरफ से, इन कुन्ना फाइलीन, अगर हम ऐसा करने वाले हैं, हम ऐसा नहीं करते। अगर हमें तमाशा ही बनाना होता तो इतनी बड़ी कायनात पैदा करने की जरूरत नहीं थी, हम अपनी तरफ से तमाशे की कोई चीज बना लेते, लेकिन हमने ये तमाशा पैदा नहीं किया, बल्कि हो क्या रहा है, दुनिया एक मकसद से बनी है,
और उस मकसद के लिए दुनिया चल रही है। क्या मकसद है? सारी कायनात इंसान की खिदमत करे मगर इंसान अल्लाह की इबादत करे, इंसान अल्लाह की इबादत करे। फिर क्या होता है दुनिया में? दुनिया में ये होता है कि फिर एक अरसे तक कुछ लोगों को ढील दी जाती है, मान जाओ मान जाओ मान जाओ। जब वो नहीं मानते हैं तो फिर क्या होता है? फिर हक और बातिल को अल्लाह ताला आपस में टकराता है। लेकिन चूंकि अल्लाह की मदद किसके साथ होती है? हक के साथ। तो हक को बातिल पर गोया ऐसा मारता है अल्लाह उठा के कि बातिल का सर फटता है और उसका भेजा बाहर को आ जाता है। ये है दुनिया की असल तारीख कि हर दौर के अंदर अल्लाह ताला नबियों को भेजता है। एक अरसे तक बर्दाश्त किया जाता है, उसके बाद फिर हक और बातिल का मुकाबला होता है और होते ही अल्लाह ताला इस हक के जरिए से बातिल के खोपड़ी उड़ा देता है, उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। यह है दुनिया की तारीख। एक मजमून है ना हमारे यहाँ कॉलेजों में यूनिवर्सिटियों में तारीख के नाम का, तो उसमें तारीख के मुख्तलिफ फलसफे पढ़ते हैं हम। क्या फलसफे पढ़ते हैं? ये तारीख में क्या होता है? एक फलसफा है कि असल में एक कौम आती है, फिर जिस तरह एक बच्चा पैदा होता है, फिर वो जवान होता है, कुछ दिन पहलवानी करता है, ज़बरदस्त अखाड़े जमाता है, लेकिन उसके कुछ अरसे के बाद वो बूढ़ा होता है और फिर कमर झुक जाती है, हड्डियाँ जवाब दे देती हैं, यहाँ तक कि फिर वो मर जाता है। तो ये भी एक सोच है कि दुनिया की तारीख क्या है। एक कौम उठती है, जवान होती है, फिर बूढ़ी होती है, फिर मर जाती है। तो गलत आए, फिर मुग़ल आए, फिर चले गए, हमारे यहाँ क्या क्या आए, पठान आए, वो गए, बस एक दौर मिलता है। वो भी एक तारीख का नज़रिया, एक नज़रिया कुरान पेश कर रहा है। कुरान क्या कह रहा है? ना कोई बालिग होता है, ना कोई जवान होता है, ना कोई बूढ़ा होता है। होता क्या? अल्लाह ताला काम का मौका देता है एक कौम को, अगर वो काम करती है दीन का तो ठीक, नहीं तो अल्लाह ताला फिर उसको टकराता है बातिल के साथ और फिर इस बात में हक के साथ फिर ये हक उस बातिल का भेजा निकाल देता है। इसी को इकबाल ने क्या कहा? सतीजा का रहा है अजल से कायम रोज, शरारे गुलाबी से चरागे मुस्तफी, पहले दिन से चल रहा है। जब भी कहीं चरागे मुस्तफी जलता है तो गुलाब खड़ा होता है, उसको मौका दिया जाता है, चलता जा चलता जा चलता जा। जब वो हदों को क्रॉस करता है तो फिर हक क्या करता है? उसको एक टक्कर मारता है और बस उधर ही हो जाता है उसका काम तमाम। बल नक्ज़िफ़ु बिल्हक़्क़ अला अल-बातिल, बल बल्कि, बल्कि का मतलब जो तुम सोच रहे हो वो नहीं होता है, होता ये है बल्कि हम पटक कर मारते हैं बिल्हक़्क़ी हक़्क़ बिल अल बातिल, बातिल पर तो फिर ये हक बातिल का भेजा निकाल देता है। भेजा समझते हैं ना, दिमाग की खोपड़ी के अंदर जो मगज होता है इसको भेजा कहते हैं, भेजा निकाल देता है। आप जरा तसव्वुर कीजिए कैसे भेजा निकाला। हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में 13 साल तक मक्का वालों को ढील दी तो अबू जहल दंदना रहा था। हुजूर मक्का से निकले तो क्या तालियां बजाने लगा, देखा ऐसे भगाया हमने इनको, और कह रहा था इन भगड़ों को भी हम भागने नहीं देंगे यहाँ तक कि समुंदर की लहरों में ये छुप जाएं, तब तक हम इनका पीछा करेंगे। मगर थोड़े दिन गुजरे, हज्जतुल वदा के मौके पर देखो वो बातिल का भेजा फटा और पूरे अरब में कोई एक भी शिर्क का पुजारी, कोई एक भी अबू जहल का मानने वाला नजर आता है नहीं, नहीं। उसके बाद दूसरा नंबर आया, ये ईरानी हुकूमत, क्या ताकतवर हुकूमत थी ये, अल्लाहु अकबर। जब उसने हजरत रुकई रजी अल्लाह तआला से मुलाकात की, कई किलोमीटर तक सोने का कालीन बिछाया, पता चले हमारे पास कितनी ताकत है। लेकिन जब वो हक से टकराया तो आज है उनमें से कोई हल करारा हमें बाकी, या कोई बाकी नजर आता है? और उसके बाद फिर हक आगे बढ़ा, किस तरह वो बातिल का भेजा फाड़ता हुआ, इसी तरह क़यामत के दिन होगा। और फिर जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो असली तौर पर भेजा फटेगा और फिर बातिल का नामो निशान दुनिया से खत्म हो जाएगा, असली भेजा तब फटेगा।
वलकुमुल वई, और तुम्हारे लिए बर्बादी है मिम्मा तसिबू, उन बातों की वजह से जो तुम बयान करते हो। वलहु मन फिस समावाति वल अर्द, उसी का है जो कुछ आसमान में है, वल अर्द जमीन जमीन में है, वमन इंदहु, और जो मखलूक अल्लाह के पास है, कौन है वो? फरिश्ते। फरिश्ते ला यस्तकबिरून अन इबादतिही, वो उसकी इबादत के मुकाबले में अकड़ते नहीं है। वला यस्तहसिरून, और वो कभी थकते भी नहीं है। हसीरा यहसर माना थकना, इस्तहसरा यस्तहसिर, वो थकते भी नहीं है। युसब्बिहून अल्लैल वन नहार, वो तस्बीह करते हैं अल्लाह की रात भी वन नहार और दिन भी। ला यफ्तुरून, और वो कभी छुट्टी भी नहीं करते, वक्फा भी बीच में नहीं देते थोड़ी देर के लिए। फरिश्ते जो अल्लाह के मुकर्रब हैं, वो इस कदर अल्लाह से डरते हैं, खौफा व तरसा व लर्जा रहते हैं, तो तुम कहते हो नहीं खुदा, अल्लाह ने उनको अपना शरीक बना रखा है। अमित तखज़ु, क्या उन्होंने बना रखे हैं आलिहतन, कुछ माबूद, मिनल अर्द, जमीन से। हुम युनशिरून, जो उनको मरने के बाद दोबारा जिंदा करेंगे, या जो उनको जिंदगी अता करते हैं, कोई खुदा नहीं है, हो ही नहीं सकते। क्यों? लव कान फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह, अगर होते फीहिमा जमीन और आसमान दोनों में आलिहतुन, कुछ खुदा, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के, लफसदता, तो जमीन और आसमान का निजाम खराब हो जाता। फसुबहानल्लाह, अल्लाह पाक है रब्बिल अर्श, जो अर्श का मालिक है, अम्मा यसिफून, उन तमाम बातों से जिनको ये बयान करते हैं। अगर कायनात के दो खुदा होते तो कायनात तबाह व बर्बाद होती होती, और ये कानून फितरत है, ये कानून है, या किसी इदारे के लिए, किसी मशीन के लिए, किसी काम के लिए एक ही असल जिम्मेदार होगा तो वो काम चलेगा, और जिसके बराबर के पैर दो हो जाएंगे तो चलेगा वो नहीं। किसी मुल्क के दो बादशाह नहीं नहीं हो सकते, किसी शहर के दो मेयर नहीं हो सकते, एक नायब होगा, एक उसका वाइस होगा, उसका मातहत होगा, किसी गांव के दो सरपंच भी नहीं होंगे, नहीं हो सकते, तो पूरी कायनात की कई खुदा हो सकते हैं। नऊज़ बिल्लाह, ला युसअलु अम्मा यफअल, ला युसअलु, नहीं पूछा जाता है अल्लाह से, अम्मा यफअल, जो कुछ वो करता है, हम युसअलून, और लोगों से पूछा जाता है, अमित तखज़ु मिन दूनिही आलिहा, तो क्या उन्होंने बनाए हैं अल्लाह के अलावा कुछ माबूद? कुल हातु बुरहानकुम, इनसे फरमाओ, लाओ तुम अपनी दलील को, पेश करो कौन कौन तुम्हारे खुदा हैं, उसके लिए कोई सबूत पेश करो। हाज़ा ज़िक्रु मन मअय्या, ये नसीहत है मन उन लोगों की, मअय्या जो मेरे साथ हैं, ये हमारे तसव्वुरात हैं, ये हमारी सोच है जो हमने पेश की है, और ये कुरान नसीहत है इनके लिए। वज़िक्रु मन क़ब्ली, और जो मुझसे पहले थे उनकी नसीहत भी यही थी, वो भी यही कहते थे। बल अक्सरुहुम ला यअलमून, बल्कि अक्सर उनमें से जानते नहीं है किसको, अल हक, हक को नहीं जानते। फहुम मुअरिदून, तो इसी वजह से वो एराज करते हैं। वमा अरसलना मिन क़ब्लिका मिन रसूल, अल्लाह की तौहीद क्या चीज है, फरमाया कायनात में आज तक जितने भी काम हुआ अल्लाह की तौहीद के लिए हुआ, जितने नबी आए सब के सब का पहला काम क्या था, अल्लाह की तौहीद फैलाओ। हुमा अरसलना, और नहीं भेजा हमने मिन क़ब्लिका, से पहले मिन रसूल, कोई भी रसूल, इल्ला नूही इलैहि, मगर हम उसकी तरफ वही करते थे, अन्नहु, ये बात भी है कि ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद इल्ला अना, सिवाय मेरे, फअबुदूनी, तो मेरी इबादत। सारे नबियों की दावत का निचोड़ है ला इलाहा इल्ला अना, मेरे सिवा कोई दूसरा नहीं। वकाल तखदर रहमान वलदा, इसके बावजूद उन्होंने कहा कि रहमान ने वलदा, औलाद बना रखी है, फरिश्ते बेटियां बना रखे, उज़ैर अलैहिस्सलाम बेटे, ईसा अलैहिस्सलाम बेटे, सुभानहू, उसकी ज़ात पाक, बल इबादुन मुकरमून, बल्कि वो फरिश्ते तो उसके इज्जत लिए हुए बंदे, ईसा अलैहिस्सलाम उसके मुकर्रम बंदे, उज़ैर अलैहिस्सलाम उसके मुकर्रम बंदे, फरिश्ते उसके मुकर्रम बंदे, ला यस्बिकूनहू बिल क़ौल, वो बात में उससे आगे नहीं बढ़ सकते,
अल्लाह की तरफ से जब तक कोई हुक्म ना आए तो फरिश्ते कुछ कह सकते नहीं, और जो उससे आगे ना बढ़ सकते वो खुदा होंगे नहीं। हालांकि जो बेटा होगा वो खुदा की जिन्स का होगा, तो वो भी तो उसी तरह का खुदा हो जाएगा। वहम भी अमरे है या अमलो, और फरिश्ते तो उसके हुक्म ही पर अमल करते हैं जो हुक्म अल्लाह देता है। या रसूल अल्लाह, वो कभी अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते। يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ, اور اللہ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے, وَمَا خَلْفَهُمْ, جو کچھ ان کے پیچھے, وَلَا يَشْفَعُونَ, اور نہیں کوئی سفارش, وہ سفارش نہیں کریں گے قیامت کے دن, إِلَّا مَگَرْ لِمَنِ ارْتَضَى, اس آدمی کی سفارش کریں گے, ارْتَضَى, جس سے اللہ راضی ہوگا, وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ, اور وہ تو اللہ کے خوف کی وجہ سے مشفقون کانپتے رہتے ہیں, وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ, اور جو کوئی کہے گا ان میں سے کہ میں خدا ہوں, من دونہ, اللہ کے علاوہ, فرشتوں میں سے کوئی کہے, کائنات میں سے کوئی کہے کہ میں اللہ کے علاوہ کوئی دوسرا معبود ہوں, فَذَٰلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمَ, پھر یہی وہ ہے کہ جس کو ہم کیا کریں گے, جہنم کی سزا دیں گے. كَذَٰلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ, اسی طرح ہم ظالموں کو سزا دیتے ہیں. یہ سورہ انبیاء کا پہلے دور کو جس طرح ایک آرٹیکل ہوتا ہے نا, اس طرح ایک انشائیے کی طرح ایک مضمون ہے. اس کے تھوڑی دیر بعد اس مضمون کو پھر انبیاء کرام کے واقعات سے معقد کیا جائے گا, کہ جو کچھ قرآن پاک کہہ رہا ہے وہ نیا نہیں, سارے نبی یہی کہتے چلے گئے. اس کے بیچ میں کچھ توحید کے دلائل. اولم یرا, کیا نہیں دیکھا, الذین لوگوں نے کفر, جن نے کفر کیا, ان السماوات والارض, یہ آسمان اور زمین, کانتا رتقا, یہ سارے کے سارے آپس میں ملے ہوئے تھے, ففتقناہما, تو ہم نے ان کو جدا کیا. جو آج کہتے ہیں ایک اندازہ لگاتے ہیں, سائنس والے بیچارے ان کے پاس کون سی چیز ہے, جادو کی چھڑی, اندازہ لگاتے ہیں کہ کوئی وقت ایسا گزرا ہے کہ یہ زمین بھی اور یہ تمام فضا میں گھومنے والے سیارے بھی اور یہ آسمان بھی, یہ سب کے سب کیا تھے, ایک گولا تھے, اور اسی گولے میں دھماکہ ہوا. اب یہ کس نے دھماکہ کیا, یہاں وہ بدھو بنتے کہتے ہیں خود ہی ہو گیا, بس اچانک دھماکہ ہوا, پھر ایک زمین بن گئی, پھر کوئی سورج بن گیا, کوئی چاند بن گیا, کوئی ستارے بن گئے, کوئی گلیکسیاں بن گئیں, کوئی کہکشاں بن گئیں, خود بخود بنتی چلی گئی. لیکن یہ سوچ تو آج کی ہے, مگر 1450 سال پہلے قرآن پاک نے کیا سوچ پیش کی, کہ یہ زمین آسمان سب کے سب کیا تھے, کانتا رتقا, یہ سب آپس میں, اور رتقا کہتے ہیں یہ جس طرح وہ ہے نا سنترا, باہر سے برابر لیکن حقیقت میں اندر کیا ہے, اس کے الگ الگ پیس بنے ہوئے ہیں اس کے, لیکن ظاہری طور پر کیا لگ رہا ہے, ایک اور روایت ہے, کمزور روایت ہے لیکن ہے. فرمایا کہ یہ سب کچھ ایک گولا تھا, اس پر توجہ فرمائی پروردگار نے تو ایک دھواں ہوا, پھر اسی میں سے زمین بن گئی, اسی میں آسمان بنے, اسی میں آسمان اور زمین کے بیچ کی یہ ساری چیزیں بن گئی. ففتقناہما, تو ہم نے ان دونوں کو جدا کیا. ایک دوسرے معنی بھی اس کے کیے گئے کہ زمین اور آسمان جب بنے تھے تو سب کے منہ بند تھے, زمین سے کوئی چیز اگتی نہیں تھی اور اوپر سے کچھ برستا نہیں تھا. پھر کیا ہوا, ہم نے ان کے سوتوں کو کھولا, پھر نیچے سے اگنے لگے اور اوپر سے پانی برسنے لگا. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, اور ہر چیز کو, ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے بنایا, یعنی کہا پانی سے پیدا کیا, لیکن ہر چیز کی زندگی کا مدار پانی کے اوپر ہے, ہر چیز کی زندگی کا مدار پانی کے اوپر ہے. افلا یؤمنون, تو کیا پھر بھی یہ نہیں مانیں گے. وجعلنا فی الارض رواسیا, اور ہم نے بنائے زمین کے اندر بڑے بڑے پہاڑ, ان تمید بہم, کہ وہ زمین لے کر ان کو ڈلک نہ جائے. وجعلنا فیہا فجاجا, اور بنائے ہم نے زمین کے اندر درے, سبلا, راستے کے لیے, کشادہ درے. دن سے بتا رہا ہوں یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ اس نے زمین میں کیا کیے ہیں, راستے بنے ہیں, مگر یہ بات پہاڑی بندہ سمجھے گا. اقبال نے کیا کہا,
या मर्द कोहिस्तानी या फितरत की करता है निगेबानी, बीच में कुछ है, यानी ये पहाड़ी बंदा ही इन चीजों को समझ सकता है कि क्या अल्लाह ने रास्ते रखे, लअल्लहुम यहतदून, ताकि वो मंजिल को पा सके। वजअलना समाअ सक़फ़न महफूज़ा, और हमने आसमान को एक हिफाजत वाली छत बनाया। और आसमान समा को आसमान को भी कहते हैं और समा ऊपर के हिस्से को भी कहते हैं। और अब एक नई सोच आ रही है कि इस फजा के अंदर भी अल्लाह ताला ने सिक्योरिटी का एक ऐसा निज़ाम रखा है कि ऊपर की चीज़ें नीचे नहीं आ सकती। ऐसा निज़ाम है इसके बीच में कुछ सियारचे गर्दिश करते हैं और कुछ कशिश का ऐसा निज़ाम है कि ऊपर की चीज़ें नीचे नहीं आ सकती हैं। आप उसको भी कह सकते हैं दो, और वो इस कुदरत की निशानियों से ऐराज करते हैं, मुंह मोड़ रहे हैं और कहते हैं हमें मौजजा दिखाओ, मौजजा दिखाओ। ये मौजजा नहीं क्या, वही अल्लाह ने, वही तो है जिसने खलका पैदा किया, अल्लैल रात को व नहार और दिन को व शमसा सूरज को व कमर और चांद को, कुल मन फी फलक यसबहून, ये सब के सब फी फलक दायरे के अंदर यसबहून तैरते हैं। और बुखारी में रिवायत तो नहीं है, बुखारी ने तर्जमा किया कि फलक किसको कहते हैं, क्या जिस तरह वो चरखे के ऊपर मार होती है ना, वो यूं घूमती है, इसी तरह हर एक चीज के लिए एक रास्ता तय है। सूरज अपने रास्ते पर दौड़ रहा है, सितारे अपने रास्ते पर, चांद अपने रास्ते पर, अगर ये रास्ते से जरा सा भटक जाए और आपस में टकरा जाए तो काम हो गया। वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द, और क्या कहते थे आप खाते क्यों हैं, पीते क्यों हैं, और कहते थे कि देखो कभी ना कभी इनको भी मौत आ जाएगी। और मैं आपसे पहले भी जितने इंसान पैदा हुए हैं वो सब के सब जाने के लिए दुनिया में आए थे, तो अगर आप चले जाएंगे तो ये कोई हैरानगी की बात है नहीं। इसी को जम्मू वाले क्या कहते हैं, दुश्मन मरे तो खुशी न करिए, सजना में मर जाना। वमा जअलना लिबशरिन मिन क़ब्लिकल खुल्द, और नहीं बनाया हमने लिबशर किसी इंसान के लिए मिन क़ब्लिका, आपसे पहले, अल खुल्द हमेशा रहना, हमेशा रहना किसी इंसान के लिए मुकद्दर नहीं हुआ। अफा इन मिता, तो क्या अगर आप मर जाएंगे तो हम खालिदून हमेशा रहेंगे, बदवाएं करते हैं ये मरे हमारी जान छूट गए, एक दूसरे को कहते हैं यार कुछ दिन बर्दाश्त करो ये मरेंगे हमारी जान छूट जाएगी, पर माया आप चले जाएंगे ये जिंदा रहेंगे, और तुम भी तो मर जाओगे, मर जाना ये तो कोई ऐब नहीं और ये कोई सजा नहीं। कुल नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, मर जाने के लिए निज़ाम सुनो, हमारा निज़ाम ये है कुल नफ्सिन हर जान को ज़ाइक़तुल मौत, मौत का मज़ा चखना है। वनब्लूकुम बिश्शर्रि, और जब तक मौत आती तब तक क्या होता रहता है, वनब्लू, और हम इम्तिहान लेते हैं कुम तुम्हारा, बिश्शर्रि बुरी हालत से, वल खैरि अच्छी हालत से, कभी सेहत कभी बीमारी कभी मालदारी कभी गुर्बत कभी जवानी कभी बुढ़ापा, ये क्यों आजमाते हैं, फितनतन आजमाने के लिए, इम्तिहान के लिए। वइलैना तुर्जऊन, और हमारी तरफ सबको हमारे पास आना। वइला रआक अल्लज़ीना कफरु, जब देखते हैं आपको का आपको अल्लज़ीना कफरु जिन्होंने कुफ्र किया, यत्तखिज़ूनका नहीं बनाते हैं आपको इल्ला हुज़ुवन मगर मज़ाक करने का ज़रिया, और क्या कहते हैं अहादल्लज़ी, ये है वो यज़्कुरु आलिहतकुम जो तुम्हारे खुदाओं का तज़किरा करता रहता है, वहुम बिज़िक्रिर रहमान हुम काफिरून, हालांकि वो रहमान की याद से मुनकिर है, मतलब हुज़ूर की मजाक उड़ाते हैं, कहते ये देखो ये जा रहा है, ये जा रहा है जो हमारे खुदाओं का नाम लेता है, हमारे खुदाओं का तज़किरा करता है बुराई के साथ, ये हुज़ूर का वो नऊज़ बिल्ला ऐब तलाश कर रहे हैं, ये आपका वो जुर्म बयान कर रहे हैं, और अपने जुर्म भूल गए। जब कोई किसी की तरह ऐसे करता है तुम क्या कहते हैं कि तीन उंगलियां अपनी तरफ कहता है, इधर भी तो देखो, अरे उनके जुर्म कितने हैं, वहुम बिज़िक्रिर रहमान काफिरून, हालांकि वो तो रहमान की याद ही के मुनकिर है, उसको भूले हुए हैं और आपके लिए ये कमजोरी तलाश कर रहे हैं। वहुम हुम का खुलिकल इंसानु मिन अजल, पैदा किया गया इंसान को बिन अजल, जल्दी का मतलब ये नहीं कि अल्लाह ताला जल्दी जल्दी बनाया, बल्कि यूं समझो कि इंसान का मिजाज जल्दबाजी का है, और यूं समझो कि जल्दी नाम की का मटेरियल था, उस मटेरियल से इंसान तैयार किया, अब इंसान क्या करता है,
हमेशा दूसरे की गलती निकालने में पहल करता है और अपनी गलती की तरफ कभी ध्यान नहीं देता है। बात समझाने के लिए कहता हूँ, हम लोग पढ़ाई के जमाने में जनरल डिब्बे में सफर करते थे तो रिजर्वेशन का तो तसव्वुर भी नहीं था, जबरदस्ती घुसते थे इसमें, ये उन लोग घुसे हुए तो एक जगह दो भाई चढ़े, एक छोटा एक बड़ा। तो बड़े भाई की जेब में से चोर निकाल रहा था, ऐसे उसने हाथ मारा तो उसके नहीं छोटे तो उसके सारे पैसे बिखर गए, चोर के हाथ में आए नहीं, तो शोर मच गया लेकिन वो पैसे सारे बिखरे हुए। मैं भी सो रहा था, मैंने उठा, मेरे ऊपर भी पैसे बिखरे हुए। तो खैर पैसे लोगों ने इकट्ठे किए और बड़े भाई ने दो तीन थप्पड़ मारे छोटे को, अब मैं तुझे कह रहा हूँ हिफाजत करो चीज़ों की, तेरे से पैसे नहीं हिफाजत किए जाते, कैसे उसने तेरे जेब में हाथ डाला, उसकी हिम्मत ही कैसे हुई तुझे हाथ लगाने की। थोड़ी देर के बाद किसी ने कहा कि सर आप अपना भी देख लीजिए, अब वो जिधर हाथ मारता है हाथ नीचे चला, इधर भी इधर भी इधर भी, उसको तो साफ ही कर गया और रोने लगा कि ये क्या हुआ, वो मैं मर गया। तो ये तरीका आज कैसा इस तरह होता है, माशाल्लाह सब पढ़े लिखे लोग हैं, हमारा तजर्बा हुआ उस्ताद और टीचर पढ़ाता हूँ, कई बार तलबा की गलती निकालते पता चला पहले वो गलती अपनी होती है। खुद कल इंसान में आ जाए, कितना जल्दबाज, अपना जुर्म नहीं याद दूसरों के है। सौरी गुंगा याती, मैं दिखाऊंगा तुमको अपनी कुदरत की निशानियां, फला तस्ताजिलू, तो तुम जल्दी ना मांगो मुझसे, दिखाऊंगा कुदरत की निशानियां। कौन सी दिखाऊंगा, जो देख करके फिर तुम्हें फायदा नहीं, बदर में दिखाऊंगा जब तुम्हारी गर्दनें उतरेंगी, फिर कब दिखाऊं, क़यामत को दिखाऊंगा जब अजाब आ रहा होगा, फिर क्या फायदा होगा देखने का। और जब ये कहा ना कि दिखाऊंगा निशानियां, मतलब क़यामत का अजाब आएगा, तो फौरन पलट कर उन्होंने हमला किया। वयकूलून मता हादल वाद, कहने लगे सना ये वादा पूरा कब होगा जनाब, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो क़यामत कब आएगी, कितने दिन रह गए, कितने महीने, कितने साल रह गए। लव यालमुल्लज़ीन कफरू हीन ला यकफून, फरमाया आज कहते हैं कि क़यामत कब आएगी कब आएगी कब आएगी, और जब आ जाएगी ना फिर इनसे पूछेंगे आई कि नहीं आई, फिर नहीं इनको याद रहेगा कि आई कि नहीं, फिर तो अपनी अपनी पड़ जाएगी। आज कहते हैं कितने दिन रह गए कितने दिन रह गए। लव यालमुल्लज़ीन कफरू, अगर जान लेते काफिर लोग हीन उस वक्त को जब ला यकफून, नहीं रोक सकेंगे वो अंधारा आगे आ रहा है आग को, किससे, अनुयूहिम अपने चेहरों से आग इनके मुंह को लगेगी, वला अन ज़ुहूरिहिम और ना अपनी पीठों से रोक सकेंगे, वला हुम युनसरून और ना इनकी मदद की जाएगी। उस वक्त पता चलेगा कि आई क़यामत की नहीं आई, काश के दुनिया में इस मंजर को देख लेते, अगर देख लेते ये शर्त है तो फिर क्या होता, लमा सालू, फिर ये इस तरह के सवालात नहीं करते, लमा इस्तअजलू, फिर ये इस तरह जल्दबाजी न करते, नहीं देख पाएंगे उसको, क्यों, बल्कि आती है, बल्कि आएगी वो क़यामत इनके पास बख्तम, अचानक फतब हतहुम, तो वो उनको हक्का बक्का कर देगी, शशदम हो जाएंगे, फला यस्ततीउन रद्दहा, नहीं ताकत रखेंगे उसको वापस करने की, वला हुम युनज़रून, वरना इनको मोहलत दी जाएगी, वलक़द इस्तुहज़िया बिरुसुल मिन क़ब्लिक, ऐ मेरे हबीब आप बर्दाश्त करें इसलिए कि आपसे पहले रसूलों की भी मजाक उड़ाई गई, फहाक बिल्लज़ीन सख़िरु, तो घेरे में ले लिया उन लोगों को, उन लोगों को, बिल्लज़ीन सख़िरु, जिन्होंने मजाक उड़ाई थी, मिनहुम उनमें से किसने घेरे में लिया, मा कानु बिही यस्तहज़िऊन, जिसका ये मजाक उड़ा रहे थे उस अज़ाब ने उनको घेरे में ले लिया, कोई बच नहीं सका, कोई भाग नहीं सका। तारीख दुनिया की यही बता रही है, जिस तरह पहले नदीम की मजाक उड़ाई गई, फिर मजाक उड़ाने के वालों पर अजाब आया, उन्होंने बर्दाश्त किया, इस तरह आप भी बर्दाश्त कीजिए। कुल मन यकलमुकुम बिललैल वन्नहार, आप फरमाइए इनसे कौन हिफाजत करता है तुम्हारी बिललैल रात में, वन्नहारी दिन में, मिनर रहमान अल्लाह के मुकाबले में, अगर अल्लाह रात में अजाब लाए कौन बचाएगा, दिन में अजाब लाए कौन बचाएगा, बल हुम अन ज़िक्रि रब्बिहिम मुरिदून, बल्कि वो अपने रब की याद से मुरिदून होने वाले हैं, अम लहुम मालिहा, के बताओ कि जब अजाब आएगा कौन कौन खुदा है जो तुम्हें बचाएंगे, अम लहुम, क्या उनके लिए हैं आलिहतुन, कुछ खुदा, तमनउहुम,
जो उनको बचा लेंगे मिन दूनिना, हमारे मुकाबले में हमसे बचाएंगे, हमारे मुकाबले में इनकी मदद करेंगे। ला यस्ततीउन नसर अनफुसिहिम, नहीं ताकत रखते हैं वो अपने आप की मदद करने के लिए। वला हुम मिन्ना युसहबून, और ना वो ऐसे हैं कि हमारी तरफ से उनका साथ दिया जाएगा, ना तो हमारी तरफ से उनकी मदद होगी, ना वो अपने आप को बचा सकते हैं, न इनको बचा सकते हैं। कौन बचा सकता है? या ये तर्जमा कर सकते, वला हुम मिन्ना, और ना हमारी तरफ से हमारे मुकाबले में उनके साथ देने वाला कोई होगा। बल मत्ताना हाउला, मामला ये है, मत्ताना, हमने जिंदगी गुजारने का सामान दिया, हाउला इनको वादा हूँ, और इनके बाप दादा को, हत्ता ताला अलैहिम उमर, यहाँ तक के उम्र इन पर लंबी हो गई, तो लंबी जिंदगी जब गुजरी तो खा खा के अकड़ गए, मस्त हो गए। अब वो पुरानी बातें यार, हाँ मरेंगे क्या ऐसा हम देखेंगे। अफला यरौना अन्ना नातिल अर्द ननकुसुहा मिन अत्राफिहा, ओ मक्का वालों और तो करो, अफला यरौना, क्या वो नहीं देखते हैं, अन्ना नातिल अर्द, हम आ रहे हैं जमीन को, ननकुसुहा घटाते हुए ला रहे हैं, मिन अत्राफिहा उसके किनारों से, जमीन को इसके किनारों से घटा रहे हैं। अफहुमुल गालिबून, तो क्या फिर भी यही गालिब आ जाएंगे? जमीन तो सरक रही है, जमीन तो घट रही है, क्या फिर भी ये गालिब आ जाएंगे? जाग कर तवज्जो से सुने, हाँ मकाम, जमीन कैसे घट रही थी? सूरत मक्की है कि मदनी? बोलो ना, मक्की, मक्की सूरत है, तो मक्का में कहीं मुल्क फतह हो रहा था, इसीलिए बाज हजरात ने कहा कि ये एक आयत मदनी है, तो कहा मतलब ये है कि मुल्कों के मुल्क, शहरों के शहर मुसलसल फतह होते जा रहे हैं, तो क्या तुम ही गालिब आ जाओगे? और दूसरे हजरात ने कहा कि नहीं, आयत मक्की ही है, और यहाँ जमीन को घटाने का क्या मतलब है कि मक्का के दाएं बाएं के कबाइल मुसलमान हो रहे हैं, मदीना वाले मुसलमान हो रहे हैं, वो कबीला गौस के लोग मुसलमान हो रहे हैं, वो कबीला रिफाक के लोग मुसलमान हो रहे हैं, अफहुमुल गालिबून, क्या फिर भी तुम गालिब आओगे? तीसरा तर्जुमा, जमीन को घटाने का मतलब कि तुम्हारे पांव के नीचे से कुर्सी खिसक रही है। कैसे? किसी का बेटा मुसलमान हो रहा है, किसी का बाप मुसलमान हो रहा है, किसी की बीवी मुसलमान हो रही है, और मैं समझता हूँ यही आयत का मतलब, और क़यामत तक यही रहेगा, हर दौर में आदमी कहता है मैं ऐसे कर दूंगा, कैसे करेगा तेरा बेटा तो मुसलमान हो रहा है, क्या करेगा तू, तेरी बेटी तो मुसलमान हो गई है, क्या करेगा तू, तेरा भाई तो खुद मुसलमान हो रहा है, क्या कर लेगा तू, तेरी जमीन घट रही है। और इस तरह घटने के वाकयात दुनिया में हर वक्त में, देखो अबू जहल कर रहा मैं बेटा मुसलमान हो रहा है, अबू सुफियान बेटी उम्मे हबीबा मुसलमान, उकबा इब्ने अबी मुईद जिसने मरे हुए ऊंट की ओजड़ी ला करके रखी आपके सर मुबारक के ऊपर, उसका बेटा खालिद ईमान ला रहा है, उसकी बेटी उम्मे कुलसूम ईमान ला रही है, और अबू लहब जो दोनों हाथ में पत्थर लेकर चलता था, उसकी बेटी का नाम क्या था? हजरत दुर्रा रजी अल्लाह ताला अन्हा, वो मुसलमान हो रहे मदीना मुनव्वरा में थे, किसी ने उनसे कह दिया हैं अबू लहब की बेटी, उन्होंने हुजूर से शिकायत की कि मेरे बाप का मुझे इन्होंने ताना दिया है, आपने फरमाया जिसने दुर्रा को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी। ये मकसद है, हम जमीन को घटाते जा रहे हैं, तो क्या ये गालिब आ जाएंगे? अब एक तीसरा माना लोग जोर दे रहे हैं, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कुरान का उधर इशारा हो, कहते हैं जी देखो मुसलसल ग्लेशियर गिर रहे हैं, पहाड़ों से बर्फ गिर रही है, तो समुंदर का दायरा बढ़ रहा है और खुश्की का दायरा घट रहा है, तो कुरान कह रहा था हम जमीन को तंग करते ला रहे हैं। एक और तशरीह करते हैं, कहते हैं कि जमीन भी एक सैयारा है, लेकिन हर साल ये कम हो रहा है, हर साल कम होता जा रहा है, दाएं बाएं के सैयारे इसके करीब वो बड़े और ये छोटा होता जा रहा है, ये सारे का मतलब नहीं, इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं, नहीं, ये तो सीधी सी बात है, मक्का वालों को जो बात कही जा रही है तो वो जाकर के साइंस से देखते कि कौन घट रहा है कौन घट रहा है। बल मत्ता ना हम काम कुल इन्नमा قل انما انا منذر انما انذركم بالوحي اپ فرما دیجئے بے شک میں تم کو ڈراتا ہوں وحی کے ذریعے سے مگر ولا يسمع الصم الدعاء سنتے ہیں بہرے پکارنے کو او بہرو تمہیں کیسے سناؤں اذا ما ينذرون جب ان کو آگاہ کیا جاتا ہے اور اکڑ نہیں مانیں گے اللہ تعالی فرماتا ہے ابھی تو کہتے ہیں عذاب لاؤ کہاں ہے عذاب ابو جہل کہتا تھا آسمان سے پتھر برساؤ ہمارے اوپر
लेकिन बताया अगर अजाब का एक झोंका, झोंका समझते ना, जैसे अभी खिड़की खोल देना तो बाहर से गर्म हवा की एक लू एक झोंका आएगा, इसको कहते हैं अरबी में नफा। अगर अजाब का एक झोंका भी आ जाए इधर को तो सब के सब कहेंगे जनाब जनाब मान गए मान गए। बाज कहते हैं ज़वात अल-क़िस्त है असल में, और बाज कहते हैं मस्दर माना में इसमें फ़ाइल के मुक़सिर के, और बाज कहते हैं ये मफ़ऊल लहू है। वनज़ऊ अल-मवाज़ीन अल-क़िस्त, हम रखेंगे इंसाफ की तराज़ू में यौम अल-क़ियामा, क़यामत के दिन। फला तुज़लमु नफ़्सुन शैया, फिर किसी के ऊपर ज़ुल्म नहीं किया जाएगा। वइन काना, और अगर वो होगा वो कौन नेकी या बुराई अमल, मिसाल हब्बा दाने के बराबर, किसका दाना, मिन खर्दल राई के दाने के बराबर। अतैना बिहा, हम उसको भी पेश कर देंगे। वकफा बिना हासिबीन, और हम काफी हैं हिसाब देने वाले। वलकद आतैना मूसा, और यकीनन हमने दिया मूसा अलैहि सलाम को और हारून अलैहि सलाम को अल फुरकान, हक और बातिल में फर्क करने वाली चीज, यानी या तो उनकी सीरत या उनके मौजज़े या तौरात। वज़ियान, इस हाल में कि वो रोशनी थी, वज़िक्रा, और नसीहत थी लिलमुत्तकीन, परहेज़गारों के लिए। या फुरकान से मुराद तौरात, और ज़िया और ज़िक्रा उन्हें, फुरकान से मुराद मौजज़े और ज़िया और ज़िक्रा से मुराद तौरात। अल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम, कौन है मुत्तकी, वो लोग जो डरते हैं अपने रब से, बिलग़ैबी, बेदेखी। वहुम मिनस्साअति मुशफ़िक़ून, और क़यामत से का नाम सुनकर कांपते रहते हैं, डरते रहते हैं। وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ, جگہ جگہ فرمایا یہ نصیحت ہے, یہ نصیحت ہے, یہ ذکر ہے, فرمایا یہ برکت والی نصیحت ہے. أَنزَلْنَاهُ, اس کو ہم نے تمہاری طرف اتارا. أَفَأَنتُمْ لَهُ مُنكِرُونَ, تو کیا تم اسی کا انکار کرتے ہو انسان. صدق اللہ.